Good morning, everyone. Today I'm dealing two topics. First one is gene transfer in prokaryotes, and the second topic is cancer. So myself, Dr. Manisha Nigar. So here I am starting my presentation. First of all, we all know about prokaryotes. In my last class, I have discussed enough what are prokaryotes, what are the cell structure, okay? So I think you all should be having a brief idea about prokaryotes. Now, prokaryotes are one of two types of cells on Earth, and they are smaller of two, means other one is eukaryotes. So they are the smaller of the two, and they lack membrane-bound organelles and a defined nucleus, okay? So as we all know that eukaryotes reproduce sexually. But unlike eukaryotes, they reproduce asexually and copying themselves in a process called binary fission. So it is a disadvantage of asexual reproduction that they lack genetic variance from one generation to next generation because they reproduce asexually. So because sexual reproduction increases genetic variance, which provide protection to the species against environmental changes, because there is a mixed match of genes. But during asexual reproduction, this quality is not there. So what happened? If there is a diversity in the gene pool, the species would be more sturdy, more it can withstand with the unforeseen hardships. Okay. So prokaryotes are mostly unicellular organisms. They reproduce asexually, and there are three kinds of gene transfer in prokaryotes that increase their genetic diversity. So the main motto, yani main aim kya hai in gene transfer ka, ki unki genetic diversity ko increase karna. Ab genetic diversity kyu increase karne ki zarurat hai? Kyunki ek hi tarah ke genes rahenge, to prokaryotes kya hote hain? Bhai bacteria hai, wo worst environment mein bhi reh raha hai, kahin बहुत ज्यादा टेम्परेचर में रह रहा है, कहीं बहुत ज्यादा कोल्ड में रह रहा है, तो अगर जेनेटिक डाइवर्सिटी ज्यादा होगी तो वो इन कंडीशन के अगेंस्ट सर्वाइव कर सकता है. लेकिन अगर जेनेटिक डाइवर्सिटी आप एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करेंगे तो वही जीन्स ट्रांसफर हो रहे हैं, है ना. तो देयर आर थ्री काइंड्स ऑफ जीन ट्रांसफर बेसिकली इन प्रोकैरियोट्स और आई शुड से इन बैक्टीरिया. फर्स्ट वन इज ट्रांसफॉर्मेशन, देन ट्रांसडक्शन एंड कॉन्जुगेशन. So, in my next slide, I will be discussing the details of these. Now, transduction. Transduction is important because it is having implication for scientific research as well as increasing the genetic diversity. Prokaryotes have the ability to increase genetic diversity through several types of gene transfer. So, I am discussing here the transduction. Transduction actually happens when a virus uses a bacterium cell to replicate itself by hijacking it. ठीक है, इसमें वायरस क्या कर रहा है, बैक्टीरियम सेल का यूज कर रहा है रेप्लिकेशन करने के लिए. ठीक है, एंड नाउ देयर आर टू टाइप्स ऑफ ट्रांसडक्शन. यहाँ पे दो टाइप के ट्रांसडक्शन होते हैं, एक होता है जनरलाइज ट्रांसडक्शन और दूसरा होता है स्पेशलाइज ट्रांसडक्शन. अब आप जैसे देखिए, इसका नाम में ही इसका काम भी है. जनरलाइज्ड मींस इट इज वेरी जनरल, इट इज नॉट इन्वॉल्विंग एनीथिंग स्पेशल, बट स्पेशलाइज्ड इज समथिंग दैट इन्वॉल्व्स ट्रांसफर ऑफ सम स्पेसिफिक जीन्स. सो फर्स्ट आई विल डील विद जनरलाइज्ड ट्रांसडक्शन. नाउ दिस इज अ पिक्चर दैट डिपिक्ट्स द प्रोसेस ऑफ जनरलाइज्ड ट्रांसडक्शन. नाउ व्हाट इज जनरलाइज्ड ट्रांसडक्शन? If the fragments of the donor DNA from any region of chromosomes have a chance to enter into the transducing bacteriophage, then it is known as generalized transduction. अगर डोनर डीएनए के किसी भी फ्रेगमेंट का ये प्रवृत्ति होती है कि वो बैक्टीरियोफाज में एंटर कर सकता है, तब हम इसको बोलते हैं जनरलाइज ट्रांसडक्शन, बिकॉज कोई भी डीएनए का पार्ट बैक्टीरियोफाज में जा सकता है. यहाँ पे ये जो बैक्टीरियोफाज है, इट इज अ बेसिकली वायरस दैट इज यूजिंग बैक्टीरिया फॉर इट्स रेप्लिकेशन. ओके, तो अगर बैक्टीरिया का कोई भी जीन इस बैक्टीरियोफाज में जा सकता है, तो हम इसे बोलते हैं जनरलाइज्ड ट्रांसडक्शन. इन दिस टाइप ऑफ ट्रांसडक्शन,
फर्स्ट क्या होगा, बैक्टीरियोफाज इन्फेक्ट्स डोनर सेल एंड बिगिन लाइटिक साइकिल. यहाँ पे ये बैक्टीरिया है फर्स्ट में, आप देखिए ये बैक्टीरियोफाज इन्फेक्ट्स द डोनर बैक्टीरियल सेल. ये बैक्टीरियोफाज इन्फेक्ट कर रहा है, एक वायरस है जो कि बैक्टीरिया को इन्फेक्ट कर रहा है. ठीक है, तो ये डोनर सेल हो गई, ये बैक्टीरियोफाज होगा, ये इन्फेक्शन हो गया. Now, when virus enter into bacterial cell, the virus hijack host cell and synthesize various virus components such as genome, enzymes, capsid, head tail and tail fibers. Okay, and then viral enzyme hydrolyzes host cell DNA into small fragments. अब आप देखिए यहाँ पे infection की process start हो गई है. यहाँ पे phage DNA जो है वो भी टूट चुका है और डोनर डीएनए भी टूट चुका है. अब क्या होगा नेक्स्ट फेज में, यहां पे होगी नेक्स्ट फेज में असेंबली होगी. ड्यूरिंग असेंबली ऑफ वायरस कंपोनेंट्स टू फॉर्म प्रोजेनी वायरस समटाइम एनी ऑफ द फ्रेगमेंट्स ऑफ डोनर डीएनए गेट इनकॉर्पोरेटेड इनटू द वायरस कैप्सिड. अब जो डोनर डीएनए है, मतलब कि जिस बैक्टीरिया को इसने इन्फेक्ट करा है, ये इस डीएनए का कोई भी कंपोनेंट आप देखिए जा सकता है फाज में. देखिए बैक्टीरियोफाज का डीएनए यहाँ पे पिंक से शो किया गया है और डोनर सेल का जो डीएनए है वो ब्लू से है. आप देख रहे हैं अब कुछ बैक्टीरियोफाज में पिंक डीएनए है, कुछ में ब्लू है, लेकिन ये जो डोनर सेल का डीएनए, इसका कोई भी फ्रेगमेंट जा सकता है फाज में, कोई स्पेशल फ्रेगमेंट नहीं जाएगा. इसीलिए इसको हम बोलते हैं जनरलाइज ट्रांसडक्शन, मतलब कि डीएनए का कोई भी पार्ट एंटर कर सकता है बैक्टीरियोफाज में. ठीक है, मेरे ख्याल से ये चीज आपको समझ में आ गई होगी इस पिक्चर के थ्रू. हाँ, काफी बच्चों के कुछ मैसेज आ रहे हैं कि मैम प्लीज हिंदी में एक्सप्लेन कीजिए थोड़ा थोड़ा. सॉरी फॉर दैट. अच्छा, तो आप ये देख रहे हैं कि मैंने आपको जो बताया कि जनरलाइज ट्रांसडक्शन, एक्चुअली जनरलाइज ट्रांसडक्शन का हिंदी तुरंत जनरलाइज टर्म को क्या बोलेंगे, वो उसकी हिंदी तो मुझे भी नहीं आती है, लेकिन मैं हिंदी में समझाने की पूरी कोशिश कर रही हूँ आपको कि जनरलाइज का मतलब है जनरल ट्रांसडक्शन, मतलब कि बैक्टीरिया का कोई भी जनरल पार्ट आपके बैक्टीरियोफाज में एंटर हो सकता है. ठीक है, और स्पेशलाइज का मतलब होता है कि किसी स्पेशल पार्ट का ही ट्रांसडक्शन होगा. तो इसमें मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि इस प्रोसेस में बैक्टीरिया ने, सॉरी वायरस ने पहले इन्फेक्ट किया बैक्टीरियल सेल को, उसका डीएनए अंदर आया, अंदर बहुत सारे ऐसे एंजाइम्स हैं जिनकी वजह से वो डीएनए टूट गया, दोनों डीएनए टूट गए. अब आप देखिए ये वायरस जो है बेसिकली ये क्या कर रहा है, ये इस बैक्टीरिया का यूज कर रहा है अपने रेप्लिकेशन के लिए. ये इसकी पूरी मशीनरी, पूरे न्यूट्रिएंट्स का यूज करेगा कि वो अपने को बढ़ाए. तो थर्ड में आप देखिए कि ये जो डीएनए है, ब्लू कलर का डीएनए बैक्टीरिया का था, पिंक कलर का डीएनए था फाज का, तो ये दोनों डीएनए ये सब पैक्ड हो गए हैं इसमें. फाज ने पूरी तरह से बैक्टीरिया को, आप देखिए कि उसका पूरा यूज कर लिया है खुद के प्रोपगेशन के लिए. अब ये बैक्टीरिया का कोई भी डीएनए इस फाज में जा सकता है. अब क्या करेगा ये जो बैक्टीरिया, ये वाला अगर आप बैक्टीरिया देखिए जिसमें कि ब्लू कलर का डीएनए है, ये अगेन एक बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करेगा. देख रहे हैं आप, इसमें ऑलरेडी इस बैक्टीरिया का डीएनए था, अब ये न्यू रिसिपिएंट सेल को इन्फेक्ट कर रहा है. और आप ये देखिए कि ये वाला डीएनए जो कि इस बैक्टीरिया से आया था और इस वाले बैक्टीरिया का नया डीएनए, ये दोनों आपस में मिक्स हो गए. अल्टीमेटली इस ट्रांसडक्शन का क्या उद्देश्य है, ये उद्देश्य है कि दो बैक्टीरिया का आपस में जेनेटिक इंटरमिक्सिंग होना. और वो इंटरमिक्सिंग कौन करा रहा है, ये वायरस करा रहा है जो कि एक ऐसे माध्यम का काम कर रहा है जीन के लिए ट्रांसफर का. अब इसको हमने जनरलाइज इसलिए बोला क्योंकि इसमें बैक्टीरिया का कोई भी डीएनए दूसरे बैक्टीरिया में जा सकता है. आई थिंक अब ये क्लियर हो गया होगा आपको. नाउ कमिंग टू स्पेशलाइज्ड ट्रांसडक्शन. स्पेशलाइज्ड ट्रांसडक्शन आप खुद समझिए कि नाम इसका खुद ही आपको बता रहा है कि इसमें किसी स्पेशल डीएनए का ही ट्रांसफर का डीएनए, सारा डीएनए ट्रांसफर नहीं हो सकता है. तो इन स्पेशलाइज्ड ट्रांसडक्शन बैक्टीरियोफाज ट्रांसफर ओनली फ्यू रिस्ट्रिक्टेड डीएनए फ्रेगमेंट्स फ्रॉम द डोनर बैक्टीरिया ओके टू द रेसिपिएंट बैक्टीरिया and it is carried only by a temporary bacteriophage which undergoes lysogenic cycle in the donor cell. aap ye dekhiye ye phage ka infection ho raha hai. phage dna integrates into chromosome. ye phage ka dna hai jo ki
बैक्टीरिया के डीएनए में इंटीग्रेट हो रहा है. अब क्या होगा, प्रोफाज डी इंटीग्रेट्स एंड पिक्स अप द पीस ऑफ बैक्टीरियल क्रोमोसोम. अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे जो रेड कलर से दिखाया है ये स्पेशल डीएनए दिखाया है, ये आपका सारा डीएनए नहीं पैक हो पाएगा, कुछ ही डीएनए है जो बैक्टीरियोफाज के थ्रू दूसरे बैक्टीरिया में ट्रांसफर होगा, क्योंकि अब इसमें केवल डीएनए का कुछ ही पार्ट ट्रांसफर हो रहा है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं स्पेशलाइज ट्रांसक्शन. मतलब कि इसमें सारे डीएनए की टेंडेंसी नहीं है एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में जाने की. ओके नाउ सॉरी, अब ये ट्रांसडक्शन जो है प्रोसेस, ये इंपॉर्टेंट क्यों है. ट्रांसडक्शन कैन क्विकली चेंज द जेनेटिक मेकअप ऑफ बैक्टीरियल पॉपुलेशन इवन दो दे रिप्रोड्यूस एसेक्सुअली. आपको मैंने बोला कि बैक्टीरिया जो है वो एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है, लेकिन फिर भी इस मोड के थ्रू जो जेनेटिक मिक्सिंग है वो इजिली हो जा रही है. हालांकि रिप्रोडक्शन जो है वो एसेक्सुअल है, लेकिन जेनेटिक मिक्सिंग जो है वो इजिली हो जा रही है. So this type of genetic gene transfer has a potential for the profound effects on bacteria and the habitat they affect. क्योंकि आपको पता है कि bacteria बहुत सारे habitats में रहते हैं, बहुत सारे ऐसे habitats में रहते हैं जहाँ पे survive करना मुश्किल होता है. तो इस type का जो transfer है वो हो सकता है कि कुछ beneficial genes को एक bacteria से दूसरे bacteria में transfer कर दे, जो कि asexual reproduction के through नहीं possible है. Now, ये जो ट्रांसडक्शन है ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस में भी बहुत हेल्प करता है, कि जैसे कि कुछ बैक्टीरिया में क्या होता है कि नेचुरल रेजिस्टेंस होती है एंटीबायोटिक के अगेंस्ट, लेकिन कुछ में नहीं होती है. तो इस टाइप का ट्रांसडक्शन उन बैक्टीरिया को एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस भी प्रोवाइड कर सकता है जिनमें नेचुरल रेजिस्टेंस नहीं होती है. तो ये बैक्टीरिया को सर्वाइव करने के लिए एक उचित माध्यम देता है. Now, next is bacterial transformation. Bacterial transformation is a natural process. ये एक प्राकृतिक प्रोसेस है in which cells takes up foreign DNA from the environment at a low frequency. जिसमें कि bacterial cells environment से DNA लेती है लेकिन बहुत ही low frequency से. After transformation, the cell may express the acquired genetic information which may serve as a source of genetic diversity. जैसा कि हमने ट्रांसडक्शन में भी देखा, इसमें भी अल्टीमेटली गोल क्या है, जेनेटिक डायवर्सिटी को बढ़ाना और उसके बेनिफिट्स को यूज करना. उसका बेनिफिट जैसे कि मैंने आपको बताया एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के लिए हो गया. सो विद द एडवेंट ऑफ मॉलिक्यूलर क्लोनिंग इन 1970s, द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन वॉज एक्सप्लॉइटेड एंड एनहांस्ड टू इंट्रोड्यूस recombinant plasmid DNA into bacterial strains that were made competent, more permeable for the DNA uptake. तो एक तो मैंने आपको बोला ये natural process है, और दूसरा हम इसका use molecular biology में, biotechnology में भी करते हैं, cells को cells के अंदर desired gene को डालने में. अब उस जैसे cells naturally तो genes ऐसे uptake नहीं लेगी, तो उसको उसके योग्य बनाने को हम बोलते हैं टर्म कॉम्पिटेंट. कॉम्पिटेंट मतलब कि मोर परमिएबल फॉर द अपटेक ऑफ डीएनए. नाउ व्हाट इज द हिस्ट्री बिहाइंड द डिस्कवरी ऑफ बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन. दिस स्लाइड इज शोइंग यू द हिस्टोरिकल एक्सपेरिमेंट दैट वाज परफॉर्म्ड बाय द साइंटिस्ट फ्रेडरिक ग्रिफ्ट इन 1928. व्हाट हैपेंड, ग्रिफ्ट नोटेड दैट द माइस डाइड व्हेन इंजेक्टेड विद स्मूथ न्यूमोकॉकस. There is a bacteria, एक bacteria था जिसके दो strain थे, smooth and rough. Smooth वाला virulent था, virulent मेरे ख्याल से आप समझते होंगे, जो कि बहुत ही aggressive हो, जो कि death cause कर सके, जो कि disease cause कर सके, general term में मैं बोलूँ. और rough जो था वो non-virulent था. R stands for rough and S stands for smooth. So उन्होंने क्या observe किया कि virulence of the smooth strain would be abolished by heat killing. अगर आप smooth strain को आप kill heat करिए तो उसकी virulence कम हो जाती है, खत्म हो जाती है. लेकिन जब heat killed strain को mix करते हैं non-virulent rough strain के संग, तो क्या होता है, rough strain भी virulent बन जाता है. ठीक है, तो ये उन्होंने experiment देखा, उन्होंने देखा कि जो rough strain है, क्योंकि rough strain non-virulent है, उसमें आप देख रहे हैं उन्होंने जब inject किया तो ये mouse जिंदा है, स्मूथ में जब इंजेक्ट किया तो ये माउस मर गया.
लेकिन इस ऊंट को जब इन्होंने हीट किल्ड किया तो आप ये देखिए माउस जिंदा है, लेकिन जब इन्होंने स्मूथ और रफ को मिक्स कर दिया तो आप ये देखिए माउस अगेन डेड हो गया। इसका मतलब ये जो हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन था, इसमें कुछ तो ऐसा हुआ होगा ना कि जिसने इस माउस को डेड किया। तो क्या हुआ वहां पे? वहां पे हुआ प्रोसेस ट्रांसफॉर्मेशन का, यानी ट्रांसफॉर्मेशन मतलब कि अपटेक ऑफ डीएनए। तो उस डीएनए के अपटेक से वायरुलेंट स्ट्रेन नॉन वायरुलेंट स्ट्रेन में गया और माउस आप देखिए यहाँ पे डेड है। ठीक है, पहले वाले में आपने देखा कि रफ स्ट्रेन था, माउस जिंदा था, रफ स्ट्रेन नॉन वायरुलेंट है, वो डिजीज कॉज नहीं कर सकता, स्मूथ कर सकता है। तो देखिए माउस अगेन डेड है। लेकिन जब आप स्मूथ स्ट्रेन को क्या करते हैं, गर्म कर देते हैं, हीट कर देते हैं, तो क्या होता है उसकी वायरुलेंस खत्म हो जाती है, माउस देखिए फिर जिंदा है। लेकिन आपने उसी हीट किए हुए स्ट्रेन को जब आपने नॉन वायरुलेंट स्ट्रेन के साथ मिक्स कर दिया तो अगेन देखिए माउस मर गया है। इसका मतलब इन दोनों के बीच में कुछ तो हुआ होगा ना जिसने कि इस माउस को डेड किया। तो वो क्या चीज हुई? दैट वॉज द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। नाउ ये तो वो था। और हम लैब में क्या कर सकते हैं? लैब में भी हम केमिकल वे से या फिजिकल वे से ट्रांसफॉर्मेशन को इंड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, बहुत सी चीजों में ट्रांसफॉर्मेशन यूज किया जाता है। प्लांट सेल कल्चर में आपको कोई डिजायर्ड जीन डालना है तो देयर आर टू वेज, देयर आर केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन एंड देयर आर इलेक्ट्रोपोरेशन। इट इज अ फिजिकल मेथड एंड इट इज अ केमिकल मेथड। तो केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन में हम क्या करते हैं कि हीट शॉक या कुछ भी इस तरह का केमिकल दिया जिससे कि हमारी जो सेल्स थी वो कॉम्पिटेंट बन गई। आप देखिए यहाँ पे एक बैक्टीरियल सेल है, ये डिजायर्ड डीएनए है जो कि हमें इस बैक्टीरिया में डालना है। तो इन्होंने हीट शॉक दिया, हीट शॉक से क्या हुआ, इसकी परमिएबिलिटी बढ़ गई और ये डीएनए अंदर एंटर कर गया। तो ये हमारा ट्रांसफॉर्म्ड सेल है। तो कॉम्पिटेंट वर्ड का क्या मतलब होता है? कॉम्पिटेंट वर्ड का मतलब सेल को मोर परमिएबल बनाना, परमिएबल बनाना जिससे कि वो डीएनए का अपटेक कर सके और डीएनए उसके अंदर जा सके। नाउ देयर इज अ सेकंड मेथड, इलेक्ट्रोपोरेशन। इलेक्ट्रोपोरेशन में हम क्या करते हैं कि अगर हमें कोई डिजायर्ड जीन डालना है किसी सेल में तो हम उसे इलेक्ट्रिक शॉक देते हैं। तो इस शॉक ने भी क्या किया, इस शॉक ने भी इस सेल की परमिएबिलिटी को बढ़ा दिया। परमिएबिलिटी को बढ़ाना मतलब कि आप उसको अगर बेसिक भाषा में बोले तो वो सेल कॉम्पिटेंट हो गई, कॉम्पिटेंट मतलब योग्य हो गई कि उसके अंदर डीएनए जा सकता है। तो वंस डीएनए गेट एंटर्स वी गेट ट्रांसफॉर्म सेल। सो दिस वॉज द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। दिस इज द, वी कैन से दिस इज द प्रोसेस ऑफ इंड्यूसिंग आर्टिफिशियल सेल कॉम्पिटेंसी। का हिंदी का मतलब होगा योग्यता। ठीक है, हमने सेल्स को आर्टिफिशियली इंड्यूस करी उसमें कॉम्पिटेंसी कि दे कैन टेक द डिजायर्ड डीएनए। नाउ थर्ड वन इज कॉन्जुगेशन। कॉन्जुगेशन आपने टर्म पहले भी सुना होगा। सम बैक्टीरिया लाइक ई कोलाई कैन ट्रांसफर अ पोर्शन ऑफ देयर क्रोमोसोम टू अ रेसिपिएंट विथ विच दे आर इन डायरेक्ट कॉन्टेक्ट। इसमें क्या हुआ, आपने बाकी जो दो प्रोसेस देखी उसमें दोनों बैक्टीरिया का डायरेक्ट कॉन्टेक्ट नहीं है, बट क्योंकि आप देख रहे हैं दिस वर्ड इटसेल्फ डिफाइंस कि यहाँ पे दोनों बैक्टीरिया का फिजिकल कॉन्टेक्ट हो रहा है, इसीलिए इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कॉन्जुगेशन। ठीक है, एज द डोनर रेप्लीकेट्स इट्स क्रोमोसोम द कॉपी इज इंजेक्टेड इन टू द रेसिपियंट। दिस इज द डोनर एंड दिस इज द रेसिपियंट। At any time, the donor and recipient become separated. किसी भी समय इसमें donor और recipient separate हो सकते हैं और gene का transfer stop हो जाएगा। Gene का transfer तभी होगा इसमें जबकि दोनों physically attach होंगे। Now, conjugation can only occur between the cells of opposite mating types. Conjugation का एक rule है कि ये दो opposite mating types के cell में ही होगा। इसमें donor जो होगा उसको हम बोलते हैं मेल। आप ये देखिए यहाँ पे डोनर है, द डोनर कैरीज द फर्टिलिटी फैक्टर। डोनर जो होता है उसमें एक फर्टिलिटी फैक्टर होता है जो कि एक प्लाज्मिड के फॉर्म में है और रेसिपिएंट में ये चीज नहीं है। आप यहाँ पे देखिए रेसिपिएंट में यहाँ पे कोई प्लाज्मिड नहीं है। तो ये जो फर्टिलिटी फैक्टर होता है ये बेसिकली पाइलस बनाता है। पाइलस आप देख लीजिए एक तरह की ट्यूब है जो कि इनके फिजिकल कॉन्टैक्ट में सहयोग करती है। नाउ द फर्टिलिटी फैक्टर एक्चुअली इज अ सेट ऑफ जीन्स
ओरिजिनली एक्वायर्ड फ्रॉम अ प्लाज्मिड, जैसे कि मैंने आपको बोला ना ये फर्टिलिटी फैक्टर जो है ये प्लाज्मिड से मिला है, एंड नाउ इंटीग्रेटेड इनटू द बैक्टीरियल क्रोमोसोम, जो कि अब इस कॉन्जुगेशन प्रोसेस में क्या होगा, अल्टीमेटली ये डोनर था, इसके पास प्लाज्मिड है, इसीलिए ये एफ प्लस है और ये क्या है, एफ माइनस है, ठीक है. नाउ व्हाट हैपेंड, इट द डीएनए दैट मेक्स इट अक्रॉस फाइंड द होमोलोगस रीजन ऑन द फीमेल क्रोमोसोम एंड रिप्लेस इट. अब क्या होता है, जब ये डीएनए ट्रांसफर होगा तो ये होमोलोगस रीजन इस फीमेल क्रोमोसोम में फाइंड कर लेगा और उसे रिप्लेस करेगा. नाउ इन कॉन्जुगेशन डीएनए इज ट्रांसफर फ्रॉम वन बैक्टीरियम टू अदर. The donor pulls cells itself close to the recipient using a structure called as pilus. Ye hai pilus. Now DNA is transferred between the cells, and in most cases the DNA is in the form of plasmid, as you can see here. Now, to iske char step hai. Donor cell produces the pilus. Ye ho gaya first step. Pilus attaches to the recipient cells and bring two cells together. Ye pilus attach ho gaya dusre cell mein, jisko hum bolte hain recipient cells. The mobile plasmid is nicked. Ye jo plasmid hai, iska nicking hui. Nicking matlab ki iske strand ka break hona. Aur single strand of DNA is then transferred to the recipient cell. Aur iska jo single strand tha, aap dekh rahe hain, ye double strand plasmid hai. Nicking hui, iska single strand transfer ho gaya dusre cell mein. ठीक है. नाउ बोथ द सेल, फोर्थ स्टेप इज बोथ द सेल सिंथेसाइजेस अ कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड टू प्रोड्यूस द फाइनल डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर प्लाज्मिड. ठीक है. अब दोनों स्ट्रैंड क्या, दोनों स्ट्रैंड में एक एक सिंगल स्ट्रैंड चला गया प्लाज्मिड डीएनए का. अब दोनों स्ट्रैंड क्या करेंगे, डबल दोनों स्ट्रैंड अपना दूसरा स्ट्रैंड बना लेंगे डीएनए का और दोनों के पास एफ प्लाज्मिड हो जाएगा. अब आप देखिए अल्टीमेटली रिजल्ट क्या हुआ, एक डोनर एक रेसिपिएंट था लेकिन अल्टीमेटली जो डॉटर सेल्स है उन दोनों में ये प्लाज्मिड हो गया, दोनों में पाइलस बनाने की क्षमता है. अब दोनों सेल इन टर्न डोनर हो गई है. ठीक है. बोथ आर हैविंग प्लाज्मिड डीएनए. सो दीज वर द थ्री मोड्स ऑफ जेनेटिक ट्रांसफर बेसिकली इन प्रोकैरियोट्स इन बैक्टीरिया. Now I am coming to the second topic of this talk, and it is cancer. Now cancer is also a topic of my doctoral research area, so I am very excited to deliver this lecture especially. Now cancer is something, cancer के बारे में आप सबने बहुत सुना होगा. आजकल जैसे आप देखते हैं ना, डायबिटीज हो गया, शुगर हो गया, बीपी हो गया, तो कैंसर भी कहीं ना कहीं इतना ज्यादा हो गया है. पहले हम बहुत रेयर सुनते थे कि किसी को कैंसर हुआ है, लेकिन अब क्या होता है, यूजुअली इसकी टेंडेंसी बढ़ रही है. तो मेरे ख्याल से आप सबको एक छोटा सा आइडिया तो, एक रफ आइडिया तो होगा ही कि व्हाट इज कैंसर. नाउ कैंसर इज द नेम टू गिवन टू द कलेक्शन ऑफ रिलेटेड डिजीजेस. कैंसर एक डिजीज नहीं है, कैंसर इज द ग्रुप ऑफ डिजीजेस बेसिकली, क्योंकि कैंसर किसी एक स्पेशलाइज्ड ऑर्गन की डिजीज नहीं है. ये किसी भी ऑर्गन में हो सकता है, लाइक लंग में हो सकता है, बोन में हो सकता है, ब्रेस्ट में हो सकता है. तो नाउ कैंसर को हम जनरली क्या बोलेंगे, नाउ कैंसर इज नेम गिवन टू द कलेक्शन ऑफ रिलेटेड डिजीजेस. लेकिन व्हाट इज कॉमन विद कैंसर, इन ऑल टाइप्स ऑफ कैंसर सम ऑफ द बॉडी सेल्स बिगिन टू डिवाइड विदाउट स्टॉपिंग एंड स्प्रेड इन टू सराउंडिंग टिश्यूज. कैंसर में होता क्या है कि सेल्स जो होती है वो इतना ज्यादा डिवाइड होके अगल बगल के टिश्यूज में जाने लगती है कि जो कि अनकंट्रोल्ड मैनर में होता है. नॉर्मली हमारी सेल्स में क्या होता है, हमारी हर सेल का एक लिमिटेड लाइफ स्पैन है, मतलब एक जिसको बोले नियंत्रित एक जीवन काल है हमारी एक हर एक सेल का. जैसे कुछ सेल्स लाइक आरबीसी, उनका क्या है 120 डेज है. इसी तरह हर सेल का अपना एक लिमिटेड टाइम पीरियड है जब वो ग्रो करती है. लेकिन कैंसर के केस में क्या होता है, कैंसर के केस में सेल्स ये सारी कंडीशंस को तोड़ के डिवाइड एंड डिवाइड, डिवाइड एंड डिवाइड ये स्टार्ट कर देती है. ठीक है. कैंसर कैन स्टार्ट ऑलमोस्ट एनीवेयर इन द ह्यूमन बॉडी. ठीक है. कैंसर कहीं भी स्टार्ट हो सकता है, कहीं पे भी फैल सकता है. व्हेन अ कैंसर डेवलप्स द ऑर्डरली प्रोसेस ब्रेक डाउन, जो ऑर्डर है सेल का कि एक नियमित टाइम के बाद उसको सेल डेथ की तरफ जाना है, उसमें बेसिकली ये चीज खत्म हो जाती है. ठीक है. एंड दे कैन फॉर्म द ग्रोथ लाइक जिसको हम बोलते हैं ट्यूमर्स.
सो इन नाउअडेज कैंसर इज द वन ऑफ द मोस्ट फियर डिजीजेस, बहुत ही जिसको भयानक बीमारी, अगर आपसे कोई बोल दे इस बीमारी का नाम तो आपका मन बिल्कुल हो जाएगा. तो इंडिया में भी इसके केसेस बहुत हो गए हैं और वर्ल्ड वाइड भी मोस्टली अगर देखा जाए तो जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनमें ये केसेस ज्यादा है. लेकिन उन कंट्रीज में जहाँ की हेल्थ सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, सर्वाइवल रेट्स की भी चांसेस हैं. अगर आप इसको अर्ली टाइम में डिटेक्ट कर लेते हैं तो सर्वाइवल के भी चांस बढ़ जाते हैं. ठीक है, नाउ तो इन आवर नेक्स्ट स्लाइड वी विल एक्सप्लोर व्हाट इज कैंसर, व्हाट आर द कॉजेस, व्हाट आर द सिम्टम्स, डायग्नोसिस एंड द ट्रीटमेंट ऑफ द कैंसर. नाउ बिफोर गोइंग इनटू डिटेल्स वी विल डिस्कस द डिफरेंस बिटवीन द कैंसर एंड द नॉर्मल सेल्स. कैंसर और नॉर्मल सेल्स में और कैंसर सेल्स में डिफरेंस क्या है. Cancer cells usually differ from the normal cells in different ways that allow them to grow out of control and become invasive. Cancer cells और normal cells में बहुत सारे difference है जो कि उनको एक normal cells को हटा के cancer cells को promote करते हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा grow कर सके. सबसे important difference ये है कि cancer cells are less specialized than normal cells. कैंसर सेल्स बहुत ही कम स्पेशलाइज्ड होती है नॉर्मल सेल्स के कंपैरिजन में. जैसे नॉर्मल सेल्स क्या होती है, आपकी हार्ट की सेल्स का अलग फंक्शन है ना, लंग की सेल्स का अलग फंक्शन है. लेकिन कैंसर सेल इज मोर और लेस लाइक द स्टेम सेल्स, जिसमें बहुत स्पेशलाइजेशन नहीं है, बस एक टेंडेंसी है कि बस डिवाइड करते जाओ डिवाइड करते जाओ. सो वेयर इज नॉर्मल सेल्स मैच्योर इनटू डिफरेंट डिस्टिंक्ट सेल टाइप्स विद स्पेशल फंक्शंस, कैंसर सेल्स डू नॉट. तो इसका रीजन क्या है कि कैंसर सेल्स बिना किसी स्टॉपिंग के डिवाइड ही करती रहती है. ठीक है, यूजुअली ये क्या करती है, ये जो आपको मैंने डिफरेंट पॉइंट्स यहाँ शो कर रखे हैं, ये कुछ पॉइंट्स हैं जो शो करते हैं कि नॉर्मल सेल्स और कैंसर सेल्स कैसे डिफरेंट है. लाइक अगर हम सबसे पहले बात करें ग्रोथ फैक्टर प्रोटीन्स की, तो ग्रोथ फैक्टर प्रोटीन्स जैसा आपको नाम से ही लग रहा है कि इनका क्या काम है, इनका काम है कि जब ग्रोथ फैक्टर का काम हो जाए, ये स्टॉप हो जाए, इनका एक्सप्रेशन स्टॉप हो जाए. तो नॉर्मल सेल्स में क्या होता है, नॉर्मल सेल्स स्टॉप ग्रोइंग एंड डिवाइडिंग व्हेन दे स्टॉप प्रोड्यूसिंग ग्रोथ फैक्टर व्हेन दे रीच देयर लिमिट. ठीक है, जब वो अपनी लिमिट पे पहुंच जाएंगी तो ये ग्रोथ फैक्टर का उनमें कोई रोल नहीं रह जाएगा और दे विल स्टॉप टू डिवाइड. लेकिन कैंसर सेल्स में क्या होता है, कैंसर सेल्स में प्रोड्यूस देयर ओन ग्रोथ फैक्टर दैट स्टिमुलेट रिप्रोडक्शन एंड आर लेस डिपेंडेंट ऑन द ग्रोथ फैक्टर फ्रॉम अदर सोर्सेज. कैंसर सेल्स को ग्रोथ फैक्टर अदर सोर्सेज से नहीं चाहिए, ये अपने ही ग्रोथ फैक्टर्स एक्सप्रेस करने लगती है और डिवाइड होती जाती है. नाउ सेकेंड पॉइंट इज डेंसिटी डिपेंडेंट इनहिबिशन. नॉर्मल सेल्स में क्या होता है कि नॉर्मल सेल्स जब एक फाइनाइट डेंसिटी तक पहुंच जाएंगी तो वो स्टॉप हो जाएगी डिवाइड करना, जिसको हम बोलते हैं कॉन्टैक्ट इनहिबिशन. मतलब कि दो नॉर्मल सेल्स अगर आपस में कॉन्टैक्ट में आई तो एक स्टेज के बाद वो डिवाइड करना बंद कर देंगी. लेकिन इसका ऑपोजिट होता है कैंसर सेल में. अभी मैं आपको आगे की एक फिगर भी दिखाऊंगी जिसमें आपको मैं दिखाऊंगी कि कैंसर सेल्स कैसे बिल्कुल बिना किसी प्लानिंग के, बिना किसी तरकीब के बस डिवाइड करती जाती है. तो कैंसर सेल में ये कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की चीज टेंडेंसी बिल्कुल भी नहीं होती है. They continue to divide despite of their cell density. Now, specialization and maturity. Mature normal cells ke kya, normal cells ke case mein kya hota hai? They mature into distinct cell types. Jaisa ki maine aapko bataya na ki they have special functions. Normal cells mein kya hoga? Wo divide hogi. Fir wo jis jagah divide ho rahi hai, us jagah ke hisab se wo dhal jayegi. Jaise agar hepatic cell hai, to hepatic cell ke hisab se dhalegi. है ना, लेकिन इसका एक स्पेसिफिक फंक्शन होगा अगर जब ये डिफरेंशिएट हो जाएगी. लेकिन कैंसर सेल का क्या है, ये दे डू नॉट स्पेशलाइज और डिफरेंशिएट, दे डिवाइड क्विकली बिफोर मैच्योरिंग एंड रिमेन इमैच्योर एंड अनडिफरेंशिएटेड. सो व्हाट इज द डिफरेंस, नॉर्मल सेल इज डिफरेंशिएटेड सेल एंड कैंसर सेल इज नॉट डिफरेंशिएटेड. डिफरेंशिएटेड का मतलब कि किसी एक क्या बोलेंगे उसे हिंदी में, किसी भी एक नियमित काम के लिए उसका कोई डिफरेंशिएशन नहीं हुआ है, वो विभाजित विभेदित नहीं हुई है. ठीक है,
नाउ सेल सेल इंटरेक्शन कॉन्टैक्ट इनहिबिशन, जिसको मैं अभी आपको बता चुकी हूँ कि डेंसिटी जैसे ही बढ़ेगी दो नॉर्मल सेल कॉन्टैक्ट में आएंगी, तो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन मतलब कि कॉन्टैक्ट मतलब छूना और इनहिबिशन मतलब कि आप समझ ही रहे इनहिबिट होना, ठीक है। तो जैसे ही इनकी डेंसिटी बढ़ेगी ये सेल्स स्टॉप हो जाएंगी इनहिबिट करना, ठीक है, मतलब कि दे रिस्पॉन्ड टू द सिग्नल फ्रॉम द एडजेसेंट सेल्स, ठीक है, टेलिंग देम दैट दे हैव रीच्ड देयर लिमिट ऑफ बाउंड्री कॉजिंग देम टू स्टॉप ग्रोइंग, वेयर एज कैंसर सेल्स डू नॉट रिस्पॉन्ड टू द सिग्नल फ्रॉम द अदर सेल्स। अगर इनके बगल में भी कोई कैंसर सेल आएगी तो ये उनके सिग्नल को रिस्पॉन्ड ही नहीं करेगी, जैसे बोलते नहीं है कि बिल्कुल कान में तेल डाल के बैठना, बात ही नहीं सुनना, ये वो वाली टेंडेंसी है, ठीक है। नाउ एपोटोसिस, एपोटोसिस का मतलब प्रोग्राम सेल डेथ, एपोटोसिस, अच्छा इसको आप एपोप्टोसिस नहीं पढ़ेंगे, इसमें पी एक पी जो है वो साइलेंट है, तो इसको हम पढ़ते हैं एपोटोसिस। एपोटोसिस का मतलब होता है प्रोग्राम सेल डेथ। सेल डेथ का तो आपको मतलब समझ में आ रहा होगा, अब उसमें ये प्रोग्रामिंग का क्या मतलब है, व्हाट इज द व्हाट डू यू मीन बाय प्रोग्रामिंग। तो प्रोग्रामिंग का मतलब ये होता है कि ये सेल डेथ बहुत ही प्लान्ड वे में होती है। अगर बॉडी में मान लीजिए करोड़ों सेल है आपकी, अगर ऐसे ही मरने लगेंगी, इनकी प्रोग्रामिंग नहीं होगी, फिर तो ये सेल कैसे बॉडी से क्लियर ऑफ होंगी, कैसे इनका क्योंकि सेल मर रही है तो बॉडी में कैसे हटेंगी, है ना, मर तो गई लेकिन अब इनको हटाएगा कौन बॉडी से। तो दे गो फॉर डेथ इन अ वेरी प्रोग्राम्ड मैनर, प्रोग्राम्ड इन अ सेंस ऑफ जीन एक्सप्रेशन। जब ये सेल डेथ की तरफ जाती है तो डिफरेंट टाइप के जीन्स एक्सप्रेस होते हैं। तो नॉर्मल केस के नॉर्मल सेल्स के केस में क्या होता है कि व्हेन सेल इज नो लॉन्गर नीडेड इट ग्रोज ओल्ड, और व्हेन डीएनए डैमेज इज देयर दैट कैन नॉट बी रिपेयर्ड दे गो फॉर एपोप्टोसिस, ठीक है। या तो सेल का टाइम आ गया है या सेल में कोई डिफेक्ट हो गया है, तो नॉर्मल सेल्स क्या होगी, गो करेगी एपोप्टोसिस के लिए। लेकिन कैंसर सेल को अगर आप बोले कि तो एक शुद्ध शब्दों में बोले तो ये इतनी बेशरम सेल्स है कि ये कोई एपोप्टोसिस की तरफ नहीं जाएगी, इनमें भले ही डीएनए कितना बेकार हो जाए कुछ हो जाए ये डिवाइड करते ही रहेंगी। अगर आप इस पिक्चर को देखिए, इसमें नॉर्मल सेल न्यूक्लियस का शेप देखिए और इसमें देखिए, इसमें डीएनए देखिए कितने डिप्लॉइडी पॉलीप्लॉइडी है और इसमें वो चीज नहीं है, ठीक है। नाउ जीन्स, प्रोटो ऑन को जीन्स क्या होते हैं, ये हेल्प करते हैं ग्रो करने में और डिवाइड करने में, ठीक है। अगर प्रोटो ऑन को जीन्स की बात हम करें तो ये नॉर्मल सेल्स में इनका काम होता है ग्रो और डिवाइड। सेल सरफेस एडहेशन मॉलिक्यूल दैट मेड देम स्टिक टू अदर सेल्स। लेकिन जो कैंसर सेल होते हैं वो ऐसा कोई भी एडहेशन मॉलिक्यूल सिक्रीट नहीं करते जो उनको चिपका के रख सके। तभी तो आप देखिए कि कैंसर सेल्स में क्या होता है, कैंसर और जगहों पे फैल जाता है क्योंकि इसकी टेंडेंसी नहीं है एक जगह रहने की। इट गेट मेटास्टेसाइज टू डिस्टेंट पार्ट ऑफ द बॉडी थ्रू ब्लड स्ट्रीम, ठीक है। अब मॉर्फोलॉजी की बात करें, अगर इसके बाहरी स्वरूप की अगर हम बात करें तो नॉर्मल सेल का साइज और शेप यूनिफॉर्म होता है, ऐसा नहीं है कि वो किसी भी शेप या साइज की होगी। लेकिन जो कैंसर सेल का साइज और शेप होता है वो एबनॉर्मल होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें डीएनए भी एबनॉर्मल है। फिर हम अगर बात करें रिस्पॉन्स टू इम्यून सिस्टम मतलब प्रतिरोधक क्षमता की बात करें, तो नॉर्मल सेल्स में क्या होता है कि वो डैमेज होती है तो लिम्फोसाइट्स उनको सिस्टम से हटा लेती हैं। लेकिन कैंसर सेल में इतनी खासियत है कि वो क्या करती है, वो इम्यून सिस्टम से भी छुप जाती है, इस इम्यून सिस्टम भी उनको नहीं डिटेक्ट कर पाता है या इम्यून सिस्टम को रिस्पॉन्ड नहीं करती है। फिर हम बात करें एंजियोजेनेसिस, एंजियोजेनेसिस का मतलब क्या होता है, डेवलपमेंट ऑफ न्यू ब्लड वेसल्स। अब भाई इतनी सारी कैंसर सेल है डिवाइड हो रही है,
तो इनको खाना भी तो चाहिए, और खाने का क्या मतलब है, खाना कहाँ से मिलेगा इनको, ब्लड से मिलेगा, ठीक है। तो कैंसर नॉर्मल सेल्स क्या करती हैं, अपने डैमेज के लिए ब्लड वेसल्स को ग्रो करेंगी भाई, जिससे उनको ब्लड मिले, न्यूट्रिशन मिले। न्यूट्रिशन कैसे मिलता है, न्यूट्रिशन हमेशा मिलता है ब्लड की वजह से, ठीक है। और कैंसर सेल किसकी एंजियोजेनेसिस करती है, कि वो ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ कर सके, ज्यादा से ज्यादा फैल सके। फिर अगर हम बात करेंगे क्रोमोसोम क्वांटिटी की, तो क्रोमोसोम की क्वांटिटी नॉर्मल सेल्स में नॉर्मल ही रहेगी, डिप्लॉयड रहेगी, ठीक है। और इसमें क्या होगी, कैंसर सेल में पॉलीप्लॉयड ही रहती है, इसमें कोई भी किसी भी चीज का कोई नियंत्रण नहीं है, कोई तरीका नहीं है। नाउ टीलोमियर्स, टीलोमियर्स क्या होते हैं, दीज आर द कैप्स एट द एंड ऑफ ईच स्ट्रैंड ऑफ डीएनए दैट प्रोटेक्ट्स क्रोमोसोम। क्रोमोसोम को प्रोटेक्ट करने के लिए क्रोमोसोम की एंडिंग का जो कैप होता है, जिसको हम बोलते हैं टीलोमियर्स। तो नॉर्मल सेल्स के केस में क्या होता है, जब सेल डिवाइड होती है तो टीलोमियर छोटे होते जाते हैं, और इनका जो छोटा होना होता है वही डिसाइड करता है सेल की एज। अगर ये धीरे धीरे करके भाई हर डिवीजन में छोटे होते गए, तो एक स्टेज ऐसी आएगी कि सेल्स कांट डिवाइड और दे अल्टीमेट गो फॉर डेथ, ठीक है। लेकिन ये कैंसर सेल क्या करती है, कि इस काम में भी बहुत माहिर है, ये होती है कैपेबल ऑफ रीजेनरेटिंग टीलोमियर्स। ये टीलोमियर्स को भी रीजेनरेट कर लेती है। अब भाई जब टीलोमियर्स रीजेनरेट हो गए, तो ये सिग्नल ही नहीं मिलेगा कि भाई इन सेल्स को मरना भी है, ये डिवाइड ही डिवाइड होती रहेंगी, ठीक है। तो दीज आर द डिफरेंसेस बिटवीन कैंसर एंड द नॉर्मल सेल्स। नाउ This is the standard pictures that shows you the arrangement of normal cells and cancer cells. ठीक है, तो ये आप जो देख रहे हैं ब्लू कलर से, ये है कैंसर सेल्स, ठीक है। आप देखिए इनका ना तो कोई शेप है, ना कोई साइज है, और ना ही कोई पैटर्न है कहीं पे आने का, कहीं पे डिवाइड करने का। जबकि ये सेकेंड आपको जो शो हो रहा है, ये है नॉर्मल सेल्स। इनका आप देखिए, इनका एक पर्टिकुलर शेप है, ठीक है, इनका पर्टिकुलर शेप है, पर्टिकुलर पैटर्न है, लेयर्स है इनकी। तो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द नॉर्मल एंड द कैंसर सेल्स। कैंसर सेल्स का कोई पैटर्न नहीं है, कोई तरीका नहीं है, इनका डीएनए देखिए आप। और नॉर्मल सेल्स हमेशा एक पर्टिकुलर डिफरेंशिएटेड सेल्स होती है, जो कि पर्टिकुलर वे में डिवाइड करती है, पर्टिकुलर वे में रहती है। नाउ कमिंग टू द टाइप्स ऑफ ट्यूमर, ठीक है, ट्यूमर कितने टाइप्स के होते हैं। अब अगर हम कैंसर की बात कर रहे हैं, तो ऑन द बेसिस ऑफ इट्स एबिलिटी टू अंडरगो मेटास्टेसिस, देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ ट्यूमर, बेनाइन ट्यूमर, मैलिग्नेंट ट्यूमर एंड प्री मैलिग्नेंट ट्यूमर, ठीक है। नाउ बेनाइन ट्यूमर, दिस इज बेनाइन ट्यूमर। बेनाइन ट्यूमर्स एक्चुअली आर लोकलाइज्ड एट द पर्टिकुलर लोकेशन इन योर बॉडी, इट डज नॉट स्प्रेड टू अदर पार्ट्स ऑफ बॉडी एंड इट इज जनरली हार्मलेस, ठीक है। जिसको हम अगर हिंदी में, अगर शुद्ध भाषा में बोले, तो जिसको हम बोलते नहीं कि गांठ पड़ गई है, अगर आप हल्का सा कभी देखे तो जरा सा कुछ उभरा हुआ सा होता है, तो आप उसको हिंदी में क्या बोलते हैं, कि ये तो गांठ है जी, है ना। तो बेनाइन ट्यूमर जो होते हैं वो हार्मलेस होते हैं, वो हार्मफुल नहीं होते हैं, ठीक है। हाउ एवर वेन अ बेनाइन ट्यूमर्स अकर्स इन एरियाज लाइक ब्रेन, they can turn fatal, है ना। ब्रेन वगैरह में अगर बेनाइन भी होते हैं तो वो फेटल हो सकते हैं, लेकिन वैसे अगर बेनाइन ट्यूमर आप देखेंगे तो ये हार्मलेस होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टर्म इज मैलिग्नेंट ट्यूमर। नाउ व्हाट इज मैलिग्नेंसी, दीज आर बेसिकली कैंसरस, मीन्स दे विल ग्रो क्विकली एंड स्प्रेड टू द नॉर्मल टिश्यूज ऑफ द बॉडी। मतलब एक जगह तो ये ग्रो कर रहे हैं, लेकिन इनकी टेंडेंसी है कि ये भाग के दूसरी जगह चले जाए और वहां पे भी ग्रो करे। तो इस टेंडेंसी को, जबकि एक ट्यूमर एक जगह ग्रो करने के बाद दूसरी जगह भी स्प्रेड करने की क्षमता रखता है, इसको हम बोलते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं हम मेटास्टेसिस, ठीक है। यूजुअली कैंसर सेल मेटास्टेसाइज व्हेन इट गेट्स इनटू द ब्लड स्ट्रीम। अब ये एक जगह से दूसरी जगह कहां से कैसे जाएंगे भाई, एक जगह ट्यूमर हुआ तो ये दूसरी जगह कैसे जाएंगे, they get into the bloodstream or lymph nodes and form the secondary tumors, ठीक है, across the various sites in your body, ठीक है। ये एक जगह तो ग्रो करेंगे, लेकिन ये दूसरी जगह भी जा सकते हैं, और किस माध्यम से जा सकते हैं, या तो ब्लड के थ्रू या लिम्फ नोड के थ्रू, और वहां पे जाके जब ये ट्यूमर स्टार्ट करेंगे तो हम इनको बोलेंगे सेकेंडरी ट्यूमर्स।
Now, pre-malignant tumors. Usually, pre-malignant tumor is benign, but it is observed that they have tendency to become to turn into malignant tumor. ठीक है? इनमें tendency होती है कि ये malignant tumor में convert हो जाए. जैसे ये आप समझ लीजिए कि benign और malignant के बीच का हो गया. ठीक है? Benign tumors becomes pre-malignant and eventually malignant. मतलब पहले benign tumor होगा जो कि एक localized area में होगा. फिर वो प्री मैलिग्नेंट होगा, मतलब उसकी टेंडेंसी बढ़ेगी कि वो जाए मैलिग्नेंसी की तरफ, जिसको हम बोलेंगे प्री मैलिग्नेंट, मतलब कि वो मैलिग्नेंसी के पहले की स्टेज है. देन इट अल्टीमेटली बिकम्स मैलिग्नेंट. नाउ मैंने अभी आपको बता दिया कि मेटास्टेसिस क्या होती है. अब ये प्रोसेस होती कैसे है? द प्रोसेस ऑफ मेटास्टेसिस. मेटास्टेसिस मीन्स ट्यूमर का एक जगह से दूसरी जगह जाना. सो मेटास्टेसिस इज अ मल्टी स्टेप प्रोसेस. ये बहुत सारे स्टेप्स की प्रोसेस है, जिसमें पहला स्टेप क्या है? लोकल इन्फिल्ट्रेशन ऑफ ट्यूमर सेल्स इनटू एडजेसेंट टिश्यूज. जिसमें कि ट्यूमर एक जगह बन रहा है, वो इन्फिल्ट्रेट होगा दूसरे पास वाले टिश्यूज में. ठीक है? सेकेंड होगा इसका ट्रांस एंडोथेलियल माइग्रेशन. ट्रांस एंडोथेलियल माइग्रेशन मतलब ये पहले मैं आपको एक चार स्टेप्स ऐसे ही बता दे रही हूँ, फिर उसकी डिटेल्स बताऊंगी. तो फर्स्ट स्टेप हुआ कि लोकल इन्फिल्ट्रेशन, दूसरा हुआ ट्रांस एंडोथेलियल माइग्रेशन. ट्रांस एंडोथेलियल माइग्रेशन उसको बोलते हैं कि ब्लड वेसल्स के थ्रू इसका ट्रांसफर होना. फिर हुआ एक्स्ट्रा वेसेशन. पहले तो इंट्रा वेसेशन हुआ, ये अंदर आई फिर ये बाहर जा रही है. फिर चौथा स्टेप होगा इसका सबसिक्वेंट प्रोलिफरेशन इन कॉम्पिटेंट ऑर्गेन्स. योग्य ऑर्गेन्स में इसका फिर से प्रोलिफरेशन. तो क्या होता है? सबसे पहले आफ्टर द कैंसर सेल्स हैव ग्रोन टू फॉर्म अ प्राइमरी ट्यूमर, देयर आर सम एंजाइम्स नोन एज मैट्रिक्स मेटालोप्रोटीनेजेस. कुछ प्रोटीनेजेस होते हैं जो कि एक्टिवेट हो जाते हैं, जिनकी वजह से क्या होता है, ये जो प्राइमरी सेल्स हैं ये पास के टिश्यूज को डिग्रेड करने लगती है, बेसमेंट मेम्ब्रेन को डिग्रेड. भाई देखिए, सेल्स तो वैसे ही दूसरे चिपक के हैं, है ना, जो देयर इज अ सम ग्लू जो उनको चिपकाए हुए है, तो कुछ तो चाहिए कि वो पहले लूज पड़े. तो उनको लूज करने के लिए क्या होते हैं, देयर आर सम मैट्रिक्स मेटालोप्रोटीनेजेस. ठीक है? ये या तो कैंसर सेल प्रोड्यूस करती है या फिर एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स से प्रोड्यूस होते हैं. ये कैंसर सेल ही उनको एक्टिवेट करती है कि वो प्रोड्यूस हो. ये बेसिकली उनको हेल्प करते हैं इन द प्रोसेस ऑफ डिटैचमेंट. डिटैचमेंट मतलब कि अलग हटना. तो देखिए, कैंसर सेल लूज पड़ गई इन एंजाइम्स की वजह से. अब क्या होगा, द इन्वेडिंग कैंसर सेल्स देन अंडरगो ए प्रोसेस कॉल्ड एपिथेलियल टू मेसेनकाइमल ट्रांजिशन, जिसको हम बोलते हैं EMT. मतलब एपिथेलियल टेंडेंसी से इनकी मेसेनकाइमल टेंडेंसी होगी. ठीक है? इस प्रोसेस में कुछ फैक्टर्स भी एक्सप्रेस होते हैं जो उनको ये टेंडेंसी अडॉप्ट करने में हेल्प करते हैं. ठीक है? जिससे क्या होता है, दे एड द एबिलिटी ऑफ सेल्स टू इंट्रावेसेट इनटू द ब्लड स्ट्रीम. ये आपको एक ब्लड वेसल दिखाई गई है. ये प्राइमरी ट्यूमर था, यहाँ पे डिटैचमेंट हुआ. डिटैचमेंट के बाद अब ये क्या करेंगे, पास की जो ब्लड वेसल्स है उसमें घुसने की कोशिश करेंगे. अब ये उसमें घुसना क्यों चाहते हैं, क्योंकि इनका उद्देश्य है और जगहों पे जाने का. तो ये कैसे जाएंगे भाई, सॉलिड जगहों पे तो नहीं चल के चले जाएंगे ना, इनको एक फ्लूइड माध्यम चाहिए जिसके थ्रू ये दूसरी जगह जा सके. तो सबसे पहले तो इनको इस ब्लड वेसल के अंदर घुसना पड़ेगा ना, जिसको हम बोलेंगे इंट्रा वेसेशन, मतलब कि वेसल्स के अंदर घुसना. इंट्रा मतलब अंदर घुसना. ठीक है? फिर क्या होगा, द कैंसरस सेल्स can then enter the bloodstream or lymphatic system in a process called intravasation by squeezing through the surface of the blood vessels. You can see here, they are trying to squeeze into the surface of blood vessels. Now, once within the circulatory system, they disseminate into distinct sites of body and became lodged into the capillaries of other organs. Ab ye bloodstream mein aa gaye hain, ye easily अदर ऑर्गेन्स की तरफ अप्रोच कर सकते हैं. अब ये ब्लड वेसल में घुस तो गए इंट्रावेसेशन के थ्रू, अब इन्हें बाहर भी तो निकलना है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, एक्स्ट्रावेसेशन. अब ये बाहर निकल रहे हैं, जहां पे इनको फाइनली जाके ट्यूमर कॉज करना है, कैंसर कॉज करना है, तो इन्हें पहले बाहर भी निकलना पड़ेगा. ठीक है? देन द सेल्स अंडरगो एक्स्ट्रावेसेशन बाय मूविंग थ्रू द वेसल मेम्ब्रेन एंड
फॉर्मिंग माइक्रोमेटास्टेसाइजेस। अब आप देखिए ना, ये बाहर निकल रहे हैं, बाहर निकल के थोड़े छोटे फॉर्म के ट्यूमर बना रहे हैं, जिसको हम बोलेंगे माइक्रोमेटास्टेसाइजेस या प्रोसेस ऑफ माइक्रोमेटास्टेसिस। ठीक है, at this point cancerous cells can colonies can form secondary tumors and this new tumors will then stimulate additional angiogenesis। ये जो आपको रेड कलर की दिख रही है ना, ये ब्लड वेसल्स है जो कि इन ट्यूमर्स को फीड करा रही है, भोजन दे रही है। ठीक है, तो यहाँ पे ये ट्यूमर बनना शुरू हुए, अब इन ट्यूमर को भूख भी तो लगेगी, इन्हें खाना भी तो चाहिए ग्रो होने के लिए। तब क्या होगा, इनको एडिशनल एंजियोजेनेसिस, एंजियोजेनेसिस मींस फॉर्मेशन ऑफ ब्लड वेसल्स। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या होगा, क्योंकि ये डिवाइड कर रहे हैं तो हाइपोक्सिया की कंडीशन होगी, तो इनको क्या होगा, न्यू ब्लड वेसल्स चाहिए होगी फॉर गेटिंग न्यूट्रिशन, फॉर गेटिंग ऑक्सीजन एंड फर्दर ग्रोथ। सो ड्यूरिंग इस प्रोसेस में क्या होता है, मोस्ट कैंसर सेल्स विल नॉट सर्वाइव दिस प्रोसेस, पर्टिकुलरली ड्यू टू स्ट्रेसेस, है ना, स्ट्रेसेस के कारण या इम्यून सिस्टम के कारण ये पूरी प्रोसेस बहुत ईजी नहीं है। इन कैंसर सेल्स के लिए भी बहुत स्ट्रेस वाली कंडीशन है कि वो स्ट्रेसेस सर्वाइव कर सके, और बहुत ही कम कैंसर सेल्स की प्रोसेस के थ्रू सर्वाइव कर पाती है। तो जिन लोगों का सिस्टम थोड़ा कमजोर होता है, इम्यूनिटी है कमजोर होगी या एडिशनल कोई प्रॉब्लम्स है, उन लोगों के केस में मेटास्टेसिस की प्रोसेस इजीली हो जाती है। तो अब आप इस प्रोसेस को समझ गए होंगे कि मेटास्टेसिस की प्रोसेस होती कैसे है। नाउ देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ हॉलमार्क्स ऑफ कैंसर सेल्स, कैंसर सेल्स के बहुत सारे हॉलमार्क्स भी हैं, लाइक सस्टेन्ड प्रोलिफरेटिव सिग्नलिंग। सस्टेन्ड को अपने ग्रोथ को रोक सकती है ना, एक जैसा कि मैंने पहले की स्लाइड में भी बताया, वो अपने ग्रोथ को इनके पास क्या होता है, कंट्रोल सिस्टम होता है कि अपने प्रोलिफरेशन को सस्टेन कर सके, है ना। लेकिन कैंसर सेल्स के कंडीशन में क्या होता है, इनके कंडीशन में देयर इज अ डीरेगुलेशन ऑफ रिसेप्टर सिग्नलिंग। ठीक है, इनके केस में डीरेगुलेशन होती है सिग्नलिंग की, इसलिए डिवाइड ही करते जाते हैं। फिर है इवेडिंग ग्रोथ सप्रेसर्स, है ना, हमारी बॉडी में देखिए कैंसर कभी भी किसी एक म्यूटेशन से नहीं होता है कि एक म्यूटेशन हुआ तो हमें कैंसर हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। जब क्या होता है कि बहुत सारी चीजें एक साथ वर्क करती है, देयर आर नंबर ऑफ म्यूटेशन, नंबर ऑफ कंडीशंस, लाइक हमारे शरीर में जैसे भगवान ने बहुत सारे खुद को स्वस्थ करने के लिए भी तरीके दिए हैं, लाइक हमारे शरीर में ट्यूमर सप्रेसर्स होते हैं, अगर मान लीजिए कोई सेल से डिवीजन में गलती हो गई या कुछ हो गया तो देयर आर ट्यूमर सप्रेसर्स। लेकिन कैंसर के केस में क्या होता है, वो इन ग्रोथ सप्रेसर्स को भी इवेड कर देते हैं, नेग्लेक्ट कर देते हैं, है ना। नाउ एक्टिवेटिंग इन्वेजन एंड मेटास्टेसिस, ये मैंने आपको बता दिया कि ये किस तरह से प्रोसेस की मेटास्टेसिस की प्रोसेस होती है, किस तरह से क्या करते हैं, लोकल इन्वेजन करते हैं, देन इंट्रावेसेशन करते हैं, फिर एक्स्ट्रावेसेशन करते हैं, फिर ब्लड फ्लो के थ्रू दूसरी जगह पे पहुंच जाते हैं। तो दिस इज द हॉलमार्क ऑफ कैंसर कि वो दे हैव एक्टिवेटिंग इन्वेजन एंड मेटास्टेसिस टेंडेंसी। नाउ इनेबलिंग रेप्लिकेटिव इमोर्टैलिटी, कैंसर सेल्स में क्या होता है, कैंसर सेल्स नीड अनलिमिटेड रेप्लिकेटिव पोटेंशियल इन ऑर्डर टू फॉर्म ट्यूमर्स। ठीक है, मोस्टली क्या होता है कि हमारी जब सेल्स डिवाइड करती है, मैंने आपको बताया ना टीलोमेयर शॉर्ट हो जाते हैं, देयर आर डिफरेंट चेक पॉइंट्स, है ना, जो कि ध्यान रखते हैं कि सेल्स बहुत ज्यादा डिवाइड ना करें, मतलब जितना उनको डिवाइड करना है उतना करें, लेकिन कैंसर के केस में ये चीजें नहीं होती है, तो दे इनेबल रेप्लिकेटिव इमोर्टैलिटी, वो बार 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 डिवाइड हो जाती है। नाउ इंड्यूसिंग एंजियोजेनेसिस, इंड्यूसिंग एंजियोजेनेसिस का मैंने भी आपको पहले भी बताया, एंजियोजेनेसिस मींस फॉर्मेशन ऑफ न्यू ब्लड वेसल्स फॉर ग्रोथ। तो जब इतनी ग्रोथ हो रही है, इतनी कैंसर सेल डिवाइड हो रही है, तो उनको ग्रोथ के लिए ब्लड भी तो चाहिए, न्यूट्रिशन भी तो चाहिए, तो इनके में टेंडेंसी रहती है कि वो एंजियोजेनेसिस को इंड्यूस करें, है ना, मतलब कि लीडिंग टू द फॉर्मेशन ऑफ ब्लड वेसल्स फॉर सप्लाइंग द ट्यूमर। नाउ रेजिस्टिंग सेल डेथ, सेल डेथ का को रेजिस्ट करना, मतलब कि ये नहीं चाहती है कि ये डेथ की तरफ जाए। यूजुअली क्या होता है, जब कभी भी हमारे सेल में कोई प्रॉब्लम होती है, मान लीजिए कि सेल नॉर्मली होम्योस्टेसिस चल रही है और सेल डिवाइड कर रही है, ठीक है, तो जब भी सेल्स में कोई प्रॉब्लम होगी
तो सेल क्या होता है, सेल साइकिल अरेस्ट की तरफ जाती है. सेल साइकिल अरेस्ट उसे टाइम देती है कि भाई इतने टाइम पीरियड में तो अपने आप को ठीक कर लो. अगर उस सेल साइकिल अरेस्ट की प्रोसेस में सेल ठीक हो गई तब तो ठीक है, तब तो सेल नॉर्मल कंडीशन में ग्रो करेगी, है ना, वो अरेस्ट खुल जाएगा और सेल नॉर्मल प्रोसेस में ग्रो करेगी. लेकिन कभी कभी क्या होता है, इस सेल साइकिल अरेस्ट के पीरियड में भी वो सेल अपने को रिपेयर नहीं कर पाती है, और जब रिपेयर नहीं कर पाती है तो सेल्स अल्टीमेटली डेथ की तरफ जाती है. ये जो मैंने आपको चीज बताई ये नॉर्मल कंडीशन में होता है, ठीक है. लेकिन कैंसर सेल्स में क्या होता है, मान लीजिए कोई डैमेज भी है, कोई डीएनए डैमेज है या कोई और प्रॉब्लम है सेल में, तब भी सेल विल ट्राई टू डिवाइड एंड डिवाइड, दे वोंट गो फॉर सेल डेथ, है ना. मतलब वो उसमें हजार खामियां भी हो गई है लेकिन तब भी वो डिवाइड किए जा रही है, वो डेथ की तरफ नहीं जाएगी. ये सब क्यों होता है, क्योंकि इनमें क्या होता है, इन सेल्स में बेसिकली जो ट्यूमर सप्रेसर का फंक्शन है वो बिल्कुल हिंडर्ड हो जाता है, रुक जाता है, ठीक है. नाउ ट्यूमर प्रोमोटिंग इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन जो होता है, इन्फ्लेमेशन आपका कोई भी डिजीज होती है तो क्या होता है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है. जैसे मान लीजिए आपको कोई दाना या फोड़ा हो गया तो आप देखते हैं ना कि घाव सा बन जाता है, पस पड़ जाता है उसमें, तो ये सब क्या है, इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस है. ये बेसिकली आपका जो इम्यून सिस्टम है वो फाइट कर रहा है कि आपको कोई भी फॉरेन अनवांटेड चीज आपकी बॉडी को हार्म ना पहुंचाए. तो ये सेल्स क्या करती है, ये इस इन्फ्लेमेशन को भी, ट्यूमर को प्रमोट करने में हेल्प करती है, इस इन्फ्लेमेशन का भी यूज क्या करती है, एज ए ट्यूमर प्रोग्रेशन के लिए यूज करती है, ठीक है. देयर आर डिफरेंट फैक्टर्स दैट प्रमोट्स ट्यूमर ग्रोथ by inducing cancer cell proliferation, survival and migration, by enhancing the development of a supportive tumor microenvironment. ये इस inflammation के environment को भी as a boosting environment promote करती है कि वो tumor को और बढ़ा सके. Now avoiding immune destruction. Usually क्या होता है, कोई problem होती है हमारी body में तो हमारा immune system उसको degrade कर देता है ना. लेकिन ट्यूमर के केस में क्या होता है, ये सेल्स इम्यून सिस्टम से भी हाइड हो जाती है, इम्यून सिस्टम को भी अपने को सेंस नहीं करने देती है, जिसकी वजह से क्या होता है, कैंसर बहुत इजीली प्रोलिफरेट करता है, ठीक है. नाउ डीरेगुलेटिंग सेलुलर एनर्जेटिक्स. अब भाई कैंसर सेल्स हैं, जीनोमिक इनस्टेबिलिटी तो है ही है इनमें, तो इनको एनर्जी भी चाहिए क्योंकि इन्हें डिवाइड करना है. सो व्हाट हैपेंस, कैंसर सेल्स आर डायरेक्टेड to anaerobic glycolysis for energy. ये anaerobic glycolysis की तरफ जाती है energy के लिए, जो कि किसके through होता है, which is mediated by pyruvate transformation into lactic acid via the LDH, lactate dehydrogenase, है ना. ये anaerobic glycolysis की तरफ जाती है. तो क्या होता है, anaerobic glycolysis से इनको जल्दी से ही energy मिल जाती है in the form of ATP, ठीक है. So cancer cells shows an intrinsic trend to switch to glycolysis even in the presence of high oxygen. जिस effect को हम बोलते हैं Warburg effect, मतलब high oxygen भी है तब भी ये hypoxia वाली condition की तरह anaerobic glycolysis की तरफ जाएंगी, ठीक है. So these all these were the hallmarks of cancer. Now what are the types of cancer? On the basis of origin and the basis of types of cells, cancer can be divided into different forms. ठीक है, cancer को हम different form में divide कर सकते हैं. Now first one is carcinoma. Carcinoma किसे कहते हैं? Carcinoma is a cancer that occurs in the epithelial tissues of the body. जो भी epithelial tissues cancers होते हैं, उनको हम carcinoma कहते हैं. और ये करीब करीब आप समझ लीजिए कि 80-90% cancers जो होते हैं वो कार्सिनोमा होते हैं, जैसे कि ब्रेस्ट ब्रेस्ट का है, लंग है, कोलोन, स्किन है, प्रोस्टेट कैंसर है, ये सब क्या है, कार्सिनोमा. दिस क्लास इंक्लूड टू मोस्ट कॉमन स्किन कैंसर, बेसल सेल कार्सिनोमा एंड स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा, ठीक है. तो जितने भी आपके एपिथेलियल वाले कैंसर हैं उनको हम बोलते हैं कार्सिनोमा. नाउ सेकेंड इज सार्कोमा. वॉट इज सार्कोमा? सार्कोमा अकर्स इन द connective tissues like bones, cartilage, fat, blood vessels, muscles. तो connective tissue के जितने भी आपके cancer होते हैं उनको हम बोलते हैं sarcoma.
इस क्लासेस में आपके जितने बोन कैंसर हैं, ठीक है, ये सारे कैंसर या मसल कैंसर है, ये सारे कैंसर आपके सार्कोमा में आते हैं. नाउ व्हाट इज माइलोमा? माइलोमा इज द कैंसर दैट अकर्स इन द प्लाज्मा सेल्स इन द बोन मैरो. ठीक है, दिस क्लास ऑफ कैंसर इंक्लूड्स मल्टीपल माइलोमा. ठीक है, ये जो कैंसर होते हैं ये आपके बोन मैरो वाले कैंसर है. नाउ मेलेनोमा, मेलेनोमा इज अ कैंसर जो कि ओरिजिनेट होता है मेलेनोसाइट से. मेलेनोसाइट बेसिकली आपको पता ही होगा कि दीज आर द टाइप्स ऑफ सेल्स दैट कंटेन्स पिगमेंट. ओके, नाउ व्हाट इज ल्यूकीमिया एंड लिम्फोमा? लिम्फोमा आर द कैंसर्स ऑफ द इम्यून सिस्टम सेल्स. इम्यून सिस्टम के जो सेल्स का जो कैंसर होता है उसको हम बोलते हैं लिम्फोमा. ठीक है, ये बहुत रेयर, दीज इंक्लूड्स अ रेयर बट सीरियस लाइक हॉडगकिन लिम्फोमा. ठीक है, या व्हाइट ब्लड सेल के कैंसर्स को हम कलेक्टिवली बोलते हैं नॉन हॉडगकिन लिम्फोमा. और ल्यूकीमिया क्या होता है? ल्यूकीमिया आर द ग्रुप ऑफ अ डिफरेंट ब्लड कैंसर्स ऑफ बोन मैरो. ठीक है, दे कॉज लार्ज नंबर ऑफ एबनॉर्मल ब्लड सेल्स टू एंटर इनटू द ब्लड स्ट्रीम. समटाइम्स मिक्स्ड कैंसर्स भी होते हैं. मिक्स्ड कैंसर्स जो होते हैं वो एक से अधिक टाइप के टिश्यूज के इन्वॉल्व होने से होते हैं. ठीक है, तो दीज वर द बेसिक टाइप्स ऑफ कैंसर डिपेंडिंग ऑन द टाइप्स ऑफ सेल टाइप्स. नाउ व्हाट आर द कॉजेज ऑफ कैंसर? देयर इज नो सिंगल कॉज फॉर कैंसर. अगर आप कहें कि कोई सिंगल कॉज है जिसने आपको कैंसर कर दिया, तो देयर इज नॉट अ सिंगल कॉज. बिकॉज साइंटिस्ट बिलीव दैट देयर इज अ इंटरेक्शन ऑफ मेनी फैक्टर्स टुगेदर दैट प्रोड्यूसेस कैंसर. कैंसर इन्वॉल्व में भी जेनेटिक, एनवायरमेंटल, कॉन्स्टिट्यूशनल, है ना, करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इंडिविजुअल, या बायोलॉजिकल फैक्टर्स, मतलब फिजिकल फैक्टर्स हो गए लाइक एक्सरेज, गामा रेज, केमिकल फैक्टर्स हो गए, बायोलॉजिकल फैक्टर्स हो गए. तो ये सब देर आर एक्चुअली एमलगमेशन ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ फैक्टर्स जिनको आप रिस्क फैक्टर्स भी बोल सकते हैं, है ना. ये नहीं हुआ कि आपको एक म्यूटेशन एक सेल में हो गया तो आपने कह दिया कि जी हमें तो कैंसर हो जाएगा, है ना. बहुत सारे फैक्टर्स हैं, कुछ फैक्टर्स पे आपका कंट्रोल भी है, लाइक आप अपने लाइफस्टाइल को चेंज कर सकते हैं, है ना. आप कोशिश कर सकते हैं कि आप बहुत कम रिस्क की तरफ जाए कैंसर के, ओबेसिटी को कंट्रोल कर सकते हैं, है ना. सीडेंटरी लाइफस्टाइल को छोड़िए, एक्टिवनेस लाइए, डाइट पे कंट्रोल कर सकते हैं. लेकिन कुछ फैक्टर्स ऐसे होते हैं कि जिन पे आपका कंट्रोल नहीं होता है, एंड हियर कम्स द रोल ऑफ जेनेटिक्स. ठीक है, आप अपनी जेनेटिक्स को नहीं बदल सकते. कभी कभी क्या होता है कि आपकी फैमिलियल हिस्ट्री ऐसी होती है कि आप कुछ फैक्टर्स आपके में जेनेटिकली म्यूटेटेड है, तो आप जो है थोड़ा और लोगों से हाई रिस्क पे है, है ना. तो इस केस में भी क्या होता है कि वो जरूरी नहीं है कि अगर आप जेनेटिकली प्रोन है तो आपको कैंसर हो ही जाएगा, है ना. हो सकता है कि दो लोगों में, मान लीजिए सेम जेनेटिक्स चल रही है, दोनों में जीन्स सेम है, सेम रिस्क है, लेकिन फिर भी एक बंदे को कैंसर होता है और एक को नहीं होता है. तो यहाँ पे बहुत सारे और फैक्टर्स हैं जो कि काम कर रहे हैं. ठीक है, तो सम कैंसर्स पर्टिकुलरली इन एडल्ट्स हैव बीन एसोसिएटेड विद रिपीटेटिव एक्सपोजर और रिस्क फैक्टर्स. व्हाट इज रिस्क फैक्टर? रिस्क फैक्टर इज एनीथिंग दैट मे इंक्रीज अ पर्सन्स चांस ऑफ डेवलपिंग अ डिजीज. ठीक है, risk factor does not necessarily cause the disease but it may make the body less resistant to it. theek hai, to some kuch risk factors kya hai, like lifestyle factors, smoking, high fat diet, working with toxic chemicals, hai na. These are some lifestyle choices that may risk the people for some cancers, hai na. To ye sab kuch important cheeze hai, like a family history, jaisa maine aapko bola. Family history, inheritance and genetics play important role in some childhood cancer. ठीक है, it is possible for a cancer of varying form to be present more than once in a family. तो क्या होता है, there is a role of genetics. कुछ genetic disorders है, like Viscott-Ehlers disorder है, बहुत सारे district genetic disorders है जो कि आपके immune system को भी change कर देते हैं. ठीक है, तो ये भी एक factor हो गए. Like, अब कुछ चीजें हो गई लाइक एक्सपोजर टू सर्टेन वायरसेस लाइक एपस्टीन बार वायरस एंड HIV. ठीक है, दैट कॉजेस एड्स. दे आर ऑल्सो लिंक्ड टू हैव एन इंक्रीज रिस्क ऑफ डेवलपिंग सर्टेन चाइल्डहुड कैंसर्स लाइक हॉडगकिन एंड नॉन हॉडगकिन लिम्फोमा. ठीक है, वायरस भी क्या करता है, वायरस एक्चुअली क्या करता है कि
आपका इम्यून सिस्टम को भी स्पॉइल करता है, आपका रिस्क फैक्टर बढ़ा देता है. आप ऑलरेडी अगर आपकी बॉडी कमजोर होगी तो यू विल हैव मोर चांस ऑफ हैविंग कैंसर. ठीक है, सम एनवायरमेंटल एक्सपोजर्स लाइक पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स, ठीक है, पावर लाइन्स, है ना, ये सब भी क्या है, ये क्या करते हैं, ये भी आपकी बॉडी को प्रोन करते हैं कैंसर्स के लिए. सम फॉर्म ऑफ हाई डोज कीमोथेरेपी, रेडिएशन, ये रेडिएशन वगैरह, ये सब भी आपकी क्या कहते हैं, आपकी बॉडी को और प्रोन करते हैं टूवर्ड्स टूवर्ड्स कैंसर. ठीक है, कुछ मैक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसीज है, विटामिन डेफिशिएंसीज है, तो ये क्या होते हैं, ये आपके बेसिकली सिस्टम को कमजोर कर रहे हैं. अगर मान लीजिए आप ठीक है, आपने आपने कुछ भी ऐसा नहीं लिया है कि जो आपको कैंसर की तरफ ले जाए, लेकिन फिर भी कुछ फैक्टर्स हैं जो आपस में मिल के आपकी बॉडी को प्रोन कर रहे हैं कि आप कैंसर की तरफ जाइए. ठीक है, तो दीज आर सम फैक्टर्स और रूट कॉजेज और को फैक्टर्स दैट इंक्रीजेस योर चांस ऑफ हैविंग कैंसर. नाउ सम जीन्स दैट आर रिलेटेड टू द कैंसर, देर आर सम जीन्स दैट प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल. नाउ हाउ डू जीन्स इफेक्ट द कैंसर ग्रोथ? Now, over 90% of cancers are observed to have some types of genetic alteration. 90% cancers में पाया गया है कि कुछ ना कुछ genetic alteration यानी कि genetic changes होते हैं. कुछ changes जो होते हैं, some of these alterations are inherited. कुछ तो inheritance में मिलते हैं, कुछ sporadic होते हैं, means कि वो environmental exposure से आए हैं. मतलब वो आपके में पहले नहीं थे, लेकिन आप इस तरह के environment पे रह रहे हैं, या का जो पर्सनल कुछ हिस्ट्री है उसकी वजह से आई है. ठीक है, बेसिकली देयर आर थ्री मेन टाइप्स ऑफ जीन्स दैट कैन अफेक्ट द सेल ग्रोथ एंड दे आर यूजुअली ऑल्टर्ड या यूजुअली चेंज्ड इन सर्टेन टाइप्स ऑफ कैंसर. नाउ फर्स्ट इज ऑन्कोजीन्स. व्हाट आर ऑन्कोजीन्स? देयर आर ऑन्कोजीन्स एंड देयर आर प्रोटो ऑन्कोजीन्स. तो ये क्या होते हैं प्रोटो ऑन्कोजीन्स? अगर आप नॉर्मल कंडीशन में बात करेंगे तो आपकी बॉडी में इनका जो रोल है, इनका रोल है नॉर्मल ग्रोथ करने का सेल की. ठीक है, तो ये यूजुअल कंडीशन में आपकी सेल्स को प्रमोट करते हैं फॉर द नॉर्मल ग्रोथ. लेकिन वंस दे आर म्यूटेटेड, अगर इनमें म्यूटेशन हो जाए तो ये कन्वर्ट हो जाते हैं ऑन्कोजीन में. तो व्हाट आर ऑन्कोजीन्स? Oncogenes are similar to cancer switch that most people have in their bodies. ठीक है, ये एक तरह का cancer switch हो गया. Normal condition में ये proto oncogene के form में ये क्या कर रहे थे? Control कर रहे थे cell की growth को. ठीक है, लेकिन अब उस condition में जबकि इनमें mutation हो गया, they get converted into oncogenes. Now what are tumor suppressor genes? आपको उसके नाम से ही लग रहा होगा कि this is something that functions to suppress the tumor, जो कि tumor को suppress करने में सहयोग कर रही है. ठीक है, these genes are actually able to recognize abnormal growth and reproduction of damaged cells or cancer cells and can interrupt their reproduction until the defect is corrected. मतलब कि जब तक मान लीजिए, मैंने आपको पहले भी बोला ना कि cell में अगर मान लीजिए कोई defect है, कोई गड़बड़ हो रही है, तो ये क्या करते हैं, उनको detect करते हैं. ठीक है, और जब तक सेल ठीक नहीं हो जाती है, ये ग्रोथ को रोके रखते हैं. लेकिन क्या होता है, कैंसर की कंडीशन में ये ही जीन्स म्यूटेट हो जाते हैं. जब ये जीन्स म्यूटेट हो जाएंगे, ये प्रॉपरली फंक्शन नहीं करेंगे, तो ट्यूमर ग्रोथ को कैसे रोकेंगे, है ना. तो बेसिकली अब ट्यूमर सप्रेसर जीन्स लाइक P53 इज वन ऑफ द नोन ट्यूमर सप्रेसर दैट इज फाउंड टू गेट म्यूटेटेड इन ऑलमोस्ट ऑल टाइप ऑफ कैंसर. ठीक है, फिर एक होते हैं मिसमैच रिपेयर जीन्स. दीज आर द जीन्स बेसिकली दैट हेल्प्स टू रिकॉग्नाइज एरर्स व्हेन डीएनए इज कॉपीड टू मेक अ न्यू सेल्स, है ना. व्हेन डीएनए डज नॉट मैच परफेक्टली, दीज जीन रिपेयर द मिसमैच एंड करेक्ट द एरर. मोस्टली क्या होता है कि जब आपका सेल डिविजन होता है कभी कभी, तो सेल्स मान लीजिए प्रॉपरली रेप्लीकेट नहीं हुई, या डीएनए का रेप्लीकेशन प्रॉपरली नहीं हुआ, तो देयर आर सम मिसमैच रिपेयर जीन्स जो कि उस डैमेज को रिकॉग्नाइज कर लेते हैं और उन सेल्स को वहीं पे अरेस्ट में रखेंगे, और फिर वो कोशिश करते हैं कि उस मिसमैच को या उस एरर को वो वहीं पे सही करें, ताकि वो न्यू सेल्स में ट्रांसमिट ना हो, है ना.
तो ये इन सेल्स, ये इन जीन्स का काम होता है. लेकिन जब ये जीन्स मान लीजिए अगर म्यूटेटेड होंगे तो ये कैसे रोकेंगे उन जीन्स को, है ना? तो इन केस में क्या होता है, इन तीनों के केस में ट्यूमर जो फॉर्मेशन होता है, क्योंकि आपका कोई भी प्रॉब्लम अगर सही नहीं हो रही है तो ट्यूमर की तरफ लीड करेगा वो. नाउ कॉमन कैंसर सिम्टम्स एंड साइंस. नाउ सिम्टम्स एंड साइंस ऑफ द कैंसर डिपेंड ऑन द टाइप ऑफ कैंसर, वेयर इट इज लोकेटेड एंड वेयर द कैंसर सेल्स हैव स्प्रेड, है ना. मान लीजिए अगर ब्रेस्ट कैंसर की बात अगर मैं करूंगी तो ब्रेस्ट कैंसर एक लंप के फॉर्म में होगा ब्रेस्ट में, जिसमें कि कभी कभी क्या होता है निप्पल डिस्चार्ज होता है ना. तो ये डिपेंड करता है कि साइन कैसा होगा, कि ये आपका टाइप क्या है कैंसर का, है ना. अगर मान लीजिए आपका ओरल कैंसर है तो जाहिर सी बात है आपको कुछ चीजें स्वेलो करने में डिफिकल्टी होगी, है ना. या अगर मान लीजिए लंग कैंसर है तो आपको ब्रीदिंग करने में शॉर्ट ऑफ ब्रीदिंग या चेस्ट पेन होगा. तो द साइंस एंड सिम्टम्स डिपेंड्स कि आपका कैंसर का टाइप कहाँ है, वो लोकेटेड कहाँ है और वो कितना फैल चुका है. तो दीज आर द सम कैरेक्टरिस्टिक्स सिम्टम्स एंड साइंस दैट डिपेंड्स ऑन द लोकेशन और द स्टेज ऑफ द कैंसर. नाउ डायग्नोसिस ऑफ कैंसर. अब कैंसर कि डायग्नोसिस बहुत इंपॉर्टेंट है. द डिटेक्शन एंड डायग्नोसिस ऑफ कैंसर इज वेरी इंपॉर्टेंट बिफोर इट स्प्रेड्स टू द अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी. मतलब कि वो दूसरे भागों में फैलने से पहले ही अगर वो डायग्नोज हो जाए तो काफी हद तक उसका इलाज हो सकता है. लेकिन इसको डायग्नोज कैसे करेंगे, अगर ऐसे बोला जाए तो देर आर नो सिंगल टेस्ट दैट कैन एक्चुअली या एक्यूरेटली डायग्नोज कैंसर. ठीक है, complete evaluation of patient usually requires a thorough history, physical examination and diagnostic testing. मतलब कि ऐसा नहीं है कि आपने एक टेस्ट कर दिया और कह दिया कि भैया आपको तो कैंसर है. ठीक है, क्योंकि ये इतनी बड़ी बीमारी है, इतना पेनफुल है सिचुएशन है, तो हम क्या करते हैं बहुत सारे टाइप के टेस्ट को कॉम्बिनेशन में यूज करते हैं, कि ऐसा ना हो कि एक टेस्ट से मान लीजिए फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट आ जाए और हम कह दें कि बंदे को कैंसर है. ठीक है, तो मेनी टेस्ट आर नीडेड टू डिटरमिन वेदर अ पर्सन हैज अ कैंसर और इफ अनदर कंडीशन इज मिमिकिंग द सिम्टम्स ऑफ कैंसर, है ना. तो डायग्नोस्टिक प्रोसीजर फॉर कैंसर यूजुअली इंक्लूड इमेजिंग्स, लेबोरेटरी टेस्ट, ट्यूमर बायोप्सी, एंडोस्कोपिक एग्जामिनेशन, सर्जरी और जेनेटिक टेस्टिंग, है ना. तो ये वाले जो जितने भी आपके टेस्ट हैं, लाइक अगर मैं कॉमन लेबोरेटरी टेस्ट की बात करूं तो ब्लड टेस्ट है, कुछ यूरिन एनालिसिस है, कुछ ट्यूमर मार्कर्स है जो कि हम असेस करते हैं ब्लड्स में, है ना. लाइक कुछ एंजाइम्स का भी बोलते हैं कि एक्सप्रेशन चेंज हो जाता है कैंसर में, डिफरेंट टाइप ऑफ कैंसर में. तो डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ कैंसर, स्टेजेस ऑफ कैंसर, डायग्नोसिस भी डिफरेंट टाइप्स की होती है. I have mentioned some of the name of diagnosis like computed tomography, जिसको आप CT scan बोलते हैं, MRI, magnetic resonance imaging, some molecular biology techniques are there that usually analyze the expression of some cancer-related molecules, है ना. कुछ X-rays हैं, computed tomography scans हैं, radiological examinations हैं, है ना. तो वो depend करता है कि किस type का cancer है, तो किस type की हम डायग्नोसिस यूज करेंगे. ठीक है, बायोप्सी है, बायोप्सी इज यूजुअली अ प्रोसीजर परफॉर्म टू रिमूव टिश्यू और सेल्स फ्रॉम द बॉडी फॉर माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन. ठीक है, माइक्रो आप बोलते हैं कि बायोप्सीज में क्या करते हैं कि जो भी टिश्यूज को हम संदेह करते हैं कि ये भाई कैंसरस है या नहीं है, उस टिश्यू को थोड़ा लेते हैं और उसकी मॉलिकुलर बायोलॉजी देखते हैं कि उसमें क्या है, भाई इसमें कोई मेटास्टेसिस वाले एंजाइम्स दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं, या कैंसर का कोई स्पेशल फैक्टर या मार्कर है जो कि जिसका एक्सप्रेशन हमें दिख रहा है या नहीं दिख रहा है. ठीक है, नाउ हाउ द स्टेजेस ऑफ कैंसर आर डिटरमाइंड. आपने सुना होगा ना लेमन लैंग्वेज में कि भैया इसको तो फलाने को तो स्टेज वन का कैंसर है, स्टेज टू का कैंसर है. तो देर आर डिफरेंट स्टेजिंग सिस्टम्स, लाइक वन ऑफ द सिस्टम इज TNM स्टेजिंग सिस्टम. इट इज अ सिस्टम ऑफ द अमेरिकन जॉइंट कमिटी ऑफ कैंसर. ठीक है, इसमें हम टी स्टैंड्स फॉर ट्यूमर, एन स्टैंड्स फॉर नोड्स एंड एम स्टैंड्स फॉर मेटास्टेसिस. तो TNM डिसाइड करता है कि किस टाइप का TNM जो स्टेजिंग है, ये ट्यूमर की इनवेसिवनेस डिसाइड करती है. तो द लेटर टी
प्लस नंबर, इसमें टी तो स्टैंड फॉर ट्यूमर और इसमें हम नंबर भी देते हैं 0 to 4 दैट डिस्क्राइब्स द साइज एंड लोकेशन ऑफ द ट्यूमर एंड इंक्लूडिंग हाउ मच द ट्यूमर हैज ग्रोन इनटू द नियर बाय टिश्यू. ठीक है, इसमें ट्यूमर के साइज को हम सेंटीमीटर में मेजर करते हैं. ठीक है, और ट्यूमर टी और टी के साथ अगर हम नंबर लगा देंगे 0 है 1 है 2 है तो मतलब 0 से लेकर 4 तक के हम नंबर यूज करते हैं. नाउ एन एंड लेटर एन प्लस अ नंबर 0 to 3 स्टैंड्स फॉर द लिम्फ नोड्स, कि लिम्फ नोड्स में कितना इन्फेक्शन है. दिस लिम्फ नोड्स क्या होते हैं, ये टाइनी बीन शेप ऑर्गन्स होते हैं दैट हेल्प्स टू फाइट द इन्फेक्शन. लिम्फ नोड्स नियर वेयर द कैंसर स्टार्टेड और कॉल्ड एज रीजनल लिम्फ नोड. मान लीजिए किसी लिम्फ नोड के पास अगर कैंसर स्टार्ट हुआ है तो हम उसे बोलते हैं रीजनल लिम्फ नोड. ठीक है, और अगर डिस्टेंट पार्ट में हुआ है लिम्फ नोड में तो उसको बोलेंगे हम डिस्टेंट लिम्फ नोड. नाउ एम स्टैंड्स फॉर द मेटास्टेसिस. एम इंडिकेट्स कि वेदर द कैंसर हैज स्प्रेड टू अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी, जिसको हम बोलते हैं डिस्टेंट मेटास्टेसिस, या नहीं हुआ है. तो अगर हम बोलेंगे कि M0 हुआ है तो इसका मतलब कि कैंसर अभी स्प्रेड नहीं हुआ है. तो इन सारी चीजों के साथ मतलब T, N और M के संग अगर हम 1, 2, 3 लगाएंगे तो वो हमें क्या शो करेगा, स्टेज शो करेगा. तो ये तो हो गया TNM स्टेजिंग सिस्टम. नाउ देयर आर अदर स्टेजेस लाइक स्टेज 1, 2, 3, 4. स्टेज 1, 2, 3, 4 देयर इज स्टेज 0. स्टेज 0 डिस्क्राइब मतलब कि उस समय क्या हुआ कि कैंसर नियर बाय टिश्यूज को नहीं फैला हुआ है. एंड दिस स्टेज इज हाईली क्योरेबल एंड इट कैन द ट्यूमर कैन बी रिमूव विद द हेल्प ऑफ सर्जरी. नाउ स्टेज 1 इज यूजुअली अ स्मॉल कैंसर दैट हैज नॉट ग्रोन डीपली इनटू द नियर बाय टिश्यूज. ठीक है, इसको भी हम अर्ली स्टेज कैंसर ही बोलते हैं और इस स्टेज में हम सर्जरी के थ्रू कैंसर को रिमूव कर सकते हैं. स्टेज 2 and 3, स्टेज 2 and 3 आर जनरल स्टेजेस दैट इंडिकेट लार्जर कैंसर्स और ट्यूमर दैट हैव ग्रोन मोर डीपली इनटू नियर बाय टिश्यूज एंड दे मे हैव स्प्रेड टू लिम्फ नोड्स बट नॉट टू द अदर पार्ट्स ऑफ बॉडी. मतलब कि रीजनल लिम्फ नोड में हो सकते हैं लेकिन अभी डिस्टेंट पार्ट में नहीं गए हैं. तो ये हो गया स्टेज 2 और 3 का. स्टेज 4 में क्या होता है कि एडवांस मेटास्टेसिक कैंसर होता है जो कि और पार्ट में भी फैल चुका है. ठीक है, तो ये हो गए स्टेजिंग. नाउ व्हाट आर द ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर. कैंसर हो तो गया, अब इसकी ट्रीटमेंट क्या है. तो बेसिकली देयर 3 types ऑफ बेसिक ट्रीटमेंट्स आर देयर. कैंसर एक्चुअली कैंसर इज ट्रीटेड इन सेवरल वेज डिपेंडिंग ऑन द पर्सन्स कंडीशन एंड द टाइप ऑफ कैंसर. ठीक है, कॉमन ट्रीटमेंट इन्वॉल्व सर्जरी, रेडिएशन एंड कीमोथेरेपी और अदर थेरेपीज भी हैं जिसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी. So surgery is one of the important procedure. It is performed to remove malignant tumors. It allows for the determination of exact size of the tumor as well as the extent of spread and invasion to the nearby tissues. ठीक है, तो अच्छा surgery भी ऐसा नहीं कि केवल एक ही surgery करती है और treatment हो गया. Surgery is usually combined with other types of cancer treatment such as chemotherapy and radiation. है ना, पहले surgery करती लेकिन क्या होता है कैंसर के केस में कैंसर के रीमिशन के चांसेस बहुत होते हैं. तो सर्जरी के बाद भी और भी थेरेपीज को यूज करके उस चीज को नलिफाई किया जाता है. ठीक है, लेकिन क्या होता है समटाइम्स कैंसर कैन नॉट बी इंटायरली सर्जिकली रिमूव्ड बिकॉज डूइंग सो वुड डैमेज द क्रिटिकल ऑर्गन्स और टिश्यू. इनकेस क्या हम करते हैं कि मतलब सर्जरी के अलावा भी कुछ पैलिएटिव सर्जरी होती है जो एडवांस केस में की जाती है, लेकिन दैट डिपेंड्स ऑन द that depends person to person. Now radiation is very common treatment. About 50% of all cancer patients will receive radiation treatment that may delivered before, during या after surgery. मतलब हम radiation का treatment depend करता है कि person की condition कैसी है, तो उसको पहले भी surgery के दिया जाता है, surgery के समय भी या surgery के बाद भी. ठीक है, radiation can be delivered externally where X-rays, gamma rays and other higher energy particles are delivered to the affected area of, from the outside the body. ठीक है, तो this is also one of the procedure. Now chemotherapy. Chemotherapy refers to the around more than 100 different medications that used to treat the cancer or other condition.
जैसा कि नाम ही आपको बता रहा है कीमोथेरेपी है, तो मींस कि केमिकल्स का यूज करके पेशेंट को रिलीफ पहुंचा रहे हैं. सो इफ एलिमिनेटिंग ऑल कैंसर इज नॉट पॉसिबल, द गोल ऑफ दिस ट्रीटमेंट इज टू स्लो द ग्रोथ ऑफ कैंसर, कीपिंग द कैंसर फ्रॉम स्प्रेडिंग एंड रिलीविंग कैंसर एसोसिएटेड सिम्टम्स सच एज पेन एक्सेट्रा, है ना. तो डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ कीमोथेरेपी द मेडिकेशन कैन बी गिवन by mouth, by injection, intravenously, topically, है ना? There may be different type of methods to give the chemotherapeutic drug, ठीक है? ये भी depend करता है कि person की condition क्या है. Sometimes chemotherapy is delivered regionally, कभी कभी regionally भी chemotherapy दी जाती है, directly into the area where the treatment is needed. Sometimes intravesical therapy is used to infuse chemotherapy directly into the bladder. ठीक है, तो ये भी डिपेंड करता है कि किस टाइप का कैंसर है. नाउ दिस स्लाइड शोज द अदर ऑप्शंस, अदर कैंसर ट्रीटमेंट ऑप्शंस, लाइक देयर इज टारगेटेड थेरेपी. ठीक है, अब टारगेटेड थेरेपी में आप सुन रहे हैं ना कि समझ, मतलब एक नाम ही आपको बता रहा है कि इट इज टारगेटेड टू सम पॉइंट, इट इज नॉट द जनरलाइज थेरेपी. क्योंकि क्या होता है कि जनरलाइज थेरेपी जब आपको दी जाती है ना, तो देयर आर वेरियस साइड इफेक्ट्स. आपने देखा होगा ना कैंसर के केसेस में लोगों के बाल झड़ने लगते हैं, भूख नहीं लगती है, वॉमिटिंग होती है, ऐसा क्यों होता है, कभी सोचा है आपने? ऐसा इसलिए होता है कि कैंसर की जो यूजुअली जो ड्रग डिजाइन की जाती है वो हाईली डिवाइडिंग सेल्स को ध्यान में रखते हुए इजाद की जाती है. मतलब कि जो भी हाईली डिवाइडिंग सेल्स होगी उस पर जाके वो ड्रग एक्ट करेगी. अब होता क्या है कि हाईली डिवाइडिंग सेल्स तो आपके बॉडी में बहुत सारी नॉर्मल सेल्स भी है, लाइक अगर मैं आपकी हेयर सेल्स की बात करूं, दे आर ऑल्सो हाईली डिवाइडिंग. अगर आपकी माउथ की सेल्स की बात करूं, दे आर ऑल्सो डिवाइडिंग. अगर आपकी ब्लड में मैं लिम्फेटिक सिस्टम, इम्यून सिस्टम की बात करूं, दे आर ऑल्सो डिवाइडिंग. तो क्या होता है कि वो जो ड्रग आप ले रहे हो ना, वो नॉर्मल सेल्स को भी अफेक्ट करती है, नॉर्मल सेल्स को भी किल करती है, जिसकी वजह से आपको साइड इफेक्ट्स दिखते हैं, लाइक बाल झड़ना, आपकी इम्यूनिटी का कम हो जाना. क्योंकि ये जो थेरेपीज है, ये जो अनटारगेटेड थेरेपीज है, ये आपके नॉर्मल सेल्स को भी इफेक्ट कर रही है. तो व्हाट इज टारगेटेड थेरेपी? टारगेटेड थेरेपी इज द टाइप ऑफ कैंसर ट्रीटमेंट दैट टारगेट्स द चेंजेस इन कैंसर सेल्स, है ना, दैट हेल्प देम टू ग्रो, डिवाइड एंड स्प्रेड. यूजुअली दे यूज द एजेंट स्पेसिफिक फॉर द डीरेगुलेटेड प्रोटीन ऑफ कैंसर सेल्स. मान लीजिए कि कोई भी मान लीजिए अगर ब्रेस्ट कैंसर की बात करूं, उसमें कोई एक पर्टिकुलर प्रोटीन है जो डीरेगुलेट हो गया है, तो ये टारगेटेड थेरेपी क्या होगी, केवल और केवल ब्रेस्ट कैंसर की सेल्स को ही टारगेट करेगी. ठीक है, जिससे कि और सेल्स ना इफेक्ट हो. इसमें आती है आपकी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी थेरेपी आती है, जिसमें क्या होता है कि थेरेपेटिक एजेंट क्या होता है, इसमें एक एंटीबॉडी होता है जो कि स्पेसिफिकली बाइंड करता है कैंसर सेल के उस पर्टिकुलर प्रोटीन पे, जिससे कि केवल और केवल वही कैंसर सेल प्रोग्राम सेल डेथ की तरफ जाए, बाकी नॉर्मल सेल्स नहीं जाए. तो इसके साइड इफेक्ट्स जो होते हैं वो कम होते हैं. फिर एक है आपकी हार्मोन थेरेपी. नाउ व्हाट इज हार्मोन थेरेपी? हार्मोन थेरेपी भी कुछ टारगेटेड ही है, लेकिन हार्मोन थेरेपी की गलत, मतलब गलत क्या बोलूं, लिमिटेशन बोलूं अगर उसे, तो लिमिटेशन ये है कि ये केवल उन्हीं कैंसर के लिए उपयोगी है जो कि हार्मोन रिस्पॉन्सिव है, लाइक कैंसर है ब्रेस्ट का, है प्रोस्टेट है, ओवेरियन है, ये केवल उन्हीं कैंसर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है. तो हार्मोन थेरेपी इज अ ट्रीटमेंट दैट यूजेस मेडिसिन टू ब्लॉक और लोअर द अमाउंट ऑफ हार्मोन्स इन योर बॉडी टू स्लो डाउन और स्टॉप द ग्रोथ ऑफ कैंसर. जैसे मैं ब्रेस्ट कैंसर की बात करूं, तो देयर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल ऑफ एस्ट्रोजन, है ना, तो ये एस्ट्रोजन के लिए टारगेटेड होगी. इसके भी बहुत सारे effects are like they, it can induce to impotency in men, menstrual problems bhi kar sakti hai. Now there are precision medicines kya hoti hai, that allows doctors to select treatments that are most likely to help patients based on their genetic understanding of the disease. Precision medicine ki person ki, matlab ek personalized medicine hai jo ki person to person vary karti hai. Theek hai, there are palliative treatments. Palliative treatments वो treatments होते हैं कि जो कि directly cancer को तो नहीं use करते हैं, मतलब cancer के against नहीं होते, लेकिन cancer से जो side effects हो रहे हैं, pain हो रहा है या कोई और side effects हो रहे हैं, उसको help करते हैं, उसको कम करने की कोशिश करते हैं, है ना. मतलब cancer inducing जो और cancer की वजह से जो और problems हुई है, वो side effects को वो
कम करने की कोशिश करते हैं उनको हम बोलते हैं पैलिएटिव ट्रीटमेंट, जिसमें कि हम क्या करते हैं एंटीऑक्सीडेंट्स देते हैं पर्सन को, पेन किलर्स देते हैं, ठीक है, जिससे कि उसका पेन कम हो या उसकी इम्यूनिटी बढ़े. मतलब दीज आर नॉट डिजाइन डायरेक्टली टू अगेंस्ट अ कैंसर ट्रीटमेंट, दे आर यूज टू मिनिमाइज द साइड इफेक्ट्स. ठीक है, सुना होगा कि स्टेम सेल ट्रांसप्लांट्स होते हैं, बोन मैरो ट्रांसप्लांट्स होते हैं. स्टेम सेल्स, व्हाट आर स्टेम सेल्स? स्टेम सेल्स हैव यूनिक प्रॉपर्टीज लाइक माइग्रेशन, सच एज माइग्रेशन टुवर्ड्स कैंसर सेल्स, है ना. दे आर सेल्स, दे कैन रिजुविनेट देमसेल्व्स, दे कैन प्रमोट ट्यूमर टारगेटिंग, दे कैन सर्क्यूलेट द ऑब्स्टेकल्स करेंटली इम्पेडिंग जीन थेरेपी स्ट्रेटेजीज. तो स्टेम सेल्स और बोन मैरो, आपने ट्रांसप्लांटेशन सुना होगा, स्टेम सेल मॉडिफिकेशन भी यूज होते हैं कैंसर थेरेपी के लिए. आपने सुना होगा कि देर आर स्टेम सेल्स बैंक अवेलेबल नाउ. अभी जब भी बच्चे होते हैं तो आपने सुना होगा कि उनके प्लेसेंटल कॉर्ड ब्लड को फ्रीज करवा दिया जाता है, जिससे कि इन फ्यूचर भगवान ना करे किसी को कोई दिक्कत हो तो उन स्टेम सेल्स को यूज करके उस डिजीज को ठीक कर दिया जाए. स्टेम सेल्स में एक्चुअली क्या होता है, दे हैव सेल्फ रिन्यू प्रॉपर्टी. ठीक है, दे कैन डिफरेंशिएट इनटू वेरियस टाइप्स ऑफ सेल्स, है ना. तो क्या करते हैं स्टेम सेल्स को, उस पर्टिकुलर अगर आप एनवायरमेंट में डालेंगे, उस पर्टिकुलर जगह पे डालेंगे, तो वो अपने आप को रिन्यू कर लेगी, जिससे क्या होगा कि वो ऑर्गेन फिर से काम करने लगेगा या फिर से वहां पे रीजनरेशन सॉर्ट ऑफ थिंग्स होने लगेंगी. बिसाइड दीज देयर आर बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन. बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन इज यूज टू ट्रीट कैंसर. बेसिकली क्या होता है कि हेमाटोपोएटिक स्टेम सेल्स दैट वी यूज फॉर ट्रांसप्लांटेशन आर ऑब्टेन फ्रॉम सोर्सेज लाइक बोन मैरो. बोन मैरो में क्या होता है कि इसमें भी स्टेम सेल्स होती है, जिससे कि हम ब्लड कैंसर्स लाइक ल्यूकीमिया, लिम्फोमा या एब्लास्टिक एनीमिया, इस टाइप की डिजीजेस को ठीक कर सकते हैं. नाउ देयर आर फोटोडायनेमिक थेरेपीज, देयर आर क्रायोसर्जरी, देयर आर एंजियोजेनेसिस इनहिबिटर्स. एंजियोजेनेसिस मैंने आपको बताया है ना, फॉर्मेशन ऑफ न्यू ब्लड सेल्स. तो एंजियोजेनेसिस इनहिबिटर्स क्या करते हैं, ये इनहिबिट करते हैं ग्रोथ ऑफ न्यू ब्लड वेसल्स को, जिससे कि कैंसर ट्यूमर जो होते हैं कि वो ग्रो ना करें. मतलब वंस दे डोंट गेट देयर न्यूट्रिशन विद द हेल्प ऑफ ब्लड वेसल्स, दे विल डेफिनेटली स्टॉप टू ग्रो. तो एंजियोजेनेसिस इनहिबिटर का ये यूज होता है. तो दीज आर द थेरेपीज दैट बेसिकली हेल्प टू रिलीव द सिम्टम्स, रिलीव द इनवेसिवनेस ऑफ डिजीज. दे कैन यूज सिंगली, दे कैन यूज in various combinations so that person can get the benefits. So this was all about my presentation. Here I am ending my presentation and thank you for your patience and listening to me.